Very good morning, one and all. It gives me immense pleasure to welcome each and every one of you for this Regain meeting. It's an edition two, particularly focused for all the dialysis technicians spread across the globe, and largely with a special focus and emphasis on emphasis to Indian dialysis technicians. So this program is as part of the scientific initiative by Microlabs. We are very glad to support this initiative. And I hope the whole program, which is designed over the period of about 1 to 1.5 hours, is going to help you to help in the knowledge dissemination. And each and every one of you are going to get benefited. So before we further go on to the session, right now request Dr. P.P. Varmaji to briefly introduce this program and the panelists and the speakers, and then go on to the session. Over to you, Dr. P.P. Varma. Thank you, Mr. Raja. And thank you, Mr. Raja, you, your team, Deepak, Naveen, and all from Microlab for taking this initiative. I think once we had an inkling of this little initiative, Dr. Bhalla and myself, we jumped on this, because this is the need of the hour. And I must admit, possibly this is the first webinar in India, maybe globally, which is related to COVID and to paramedical personnel. Correct. Our seminar is primarily focused on dialysis technicians and nurses and the staff working in dialysis room. The program is being moderated by myself, Padam Shri Dr. Bhalla, and Dr. Manish Malik. And the rest of the speakers for this program are dialysis technicians only, who have got vast experience, and a resident RMO also from dialysis room. What we are trying to do, initially I'll give little overview of the COVID problem. After me, Dr. Bhalla is going to talk about dialysis population in particular, why it is disturbing us. And then the presentations will start. And finally, Dr. Manish Malik, who is again a director of a huge program in Gangaram, he is going to give risk stratification for our dialysis personnel. That is how we will go. And then finally, we will have question and answers. I start with, next slide, please. Next slide. Well, ladies and gentlemen, you know, ye puri kahani is practically of all last 4 months only. Go back. Please don't change yourself. Go back. This whole story is of last 4 months only. Somewhere in end of December in China, there were cluster of cases of pneumonia, lekin unka karan kisi ko samajh nahi aa raha tha. Chinese scientists ne, in short period of 10 days only, they isolated the organism from bronchoalveolar lavage, aur usko unhone paya ki ye SARS coronavirus 2 hai. Shuru mein ye pata nahi chala ki virus aaya kaise. To unhone jab research apni shuru ki, to pata chala ki Huanan, जो सी मार्केट है जहां एक्सोटिक सी फूड मिलता है, उससे कोरिलेशन पाया गया. 11 फरवरी को WHO ने इसको नाम नया दे दिया, जिसको COVID-19 कहते हैं, यानी कोरोना वायरस डिजीज ऑफ 2019. एंड 11 मार्च 2020 को इसे पेंडेमिक करार दे दिया गया, बिकॉज पेंडेमिक मीन्स विच इज एनगल्फिंग ए ह्यूज जियोग्राफिकल एरिया, एंड बाई दिस टाइम इट हैड एनगल्फ होल ऑफ द वर्ल्ड. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. अगर आप देखें भाई, स्लाइड चेंज करने वाले आज की डेट में 29 लाख लोग दुनिया में कोविड वायरस से अफेक्टेड है, और 2 लाख से ऊपर लोगों की डेथ हो गई है. 210 कंट्रीज में फैला हुआ है. अगर आप देखें कंट्री वाइज डिस्ट्रीब्यूशन, नेक्स्ट, यू फाइंड यूनाइटेड स्टेट्स is bearing the brunt, or 1/3 of the cases वहां पे है. हिंदुस्तान में आज की डेट में लगभग 26,000 से कुछ ऊपर केस हैं, और 830 यहां डेथ हो चुकी है. नेक्स्ट स्लाइड.
अगर आप देखें ये वायरस आया कहां से, तो ये आपको मालूम पड़ता है कि जो बैट्स हैं, चमगादड़ जिसको कहते हैं, उसमें ये कोरोना वायरस पाया जाता है। और ये कोरोना वायरस और हमारे कोरोना वायरस के बीच में होमोलॉजी 88% है। और इससे पहले भी हिस्ट्री है कि वो वायरस ने सास 2003 में किया था, मर्स 2012 में किया था, और ये तो अभी क्लियर हो गया कि इसका ओरिजिन बैट से है। लेकिन ये मैन में पहुंचा कैसे, हाउ इट हैज रीच द मैन, वी रियली डोंट नो। इवन नाउ डिफरेंट पॉस्टुलेशन वर कि स्नेक से आया, मिंक से आया या पेंगोलिन से आया। पेंगोलिन होता है एक, आपके जंगलों में मिलता है और बेसिकली ये एंट्स और वॉर्म्स खाता है, लगभग 1 मीटर लंबा होता है, स्केली क्रीचर। तो ये लगा पहले कि शायद पेंगोलिन की वजह से आया, लेकिन बाद में जब रिसर्च पता चली कि पेंगोलिन से लिंक पक्का डेवलप नहीं कर पाए, सो इट रिमेन्स ए मिस्ट्री, वी डू नॉट नो। नेक्स्ट प्लीज, वी डू नॉट नो टिल नाउ what has caused and what is the intermediate host for this virus. Next slide. Next slide. अगर आप शुरू के केसेस देखें, ये next slide please, 41 केसेस जो चाइना में रिपोर्ट किए गए, उसमें से 26 केसों में 66% में सी मार्केट से एसोसिएशन था। नेक्स्ट, और जब 425 केस न्यूमोनिया के रिपोर्ट हुए, अगर नीचे आप अगर देख रहे हैं, अगर ये ब्राउन वाला पोर्शन जो है, ये सी फूड मार्केट से कोरिलेटेड था। लेकिन याद रहे, 1 जनवरी 2020 को ये सी फूड मार्केट बंद कर दी गई थी, ब्लॉक कर दी गई थी। नेक्स्ट स्लाइड। तो आज की डेट में हमें मालूम है कि ये वायरस, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, इज ट्रेवलिंग फ्रॉम मैन टू मैन ओनली, कैन And this is basically transmitted by droplets. Droplet और aerosol, aerosol आप सब लोग जानते हैं, जैसे घर में परफ्यूम वगैरह स्प्रे करते हैं आप, aerosol प्रेशर से दूर तक जाता है और उसके पार्टिकल बहुत छोटे होते हैं, 5 माइक्रॉन से नीचे वाले। ड्रॉपलेट के पार्टिकल 5 से 15 माइक्रॉन साइज के होते हैं। ये ध्यान रहे कि ये वायरस ड्रॉपलेट से इन्फेक्ट होता है, ना कि aerosol से। इसलिए हम कहते हैं कि 1 मीटर या ज्यादा 2 मीटर की दूरी काफी है, क्योंकि ड्रॉपलेट उससे ऊपर नहीं जा सकते। ध्यान रहे कि एरोसॉल भी, ये कुछ सिचुएशंस होती हैं, जैसे कार्डियोपल्मोनरी रीससिटेशन है, कोई ब्रोंकोस्कोपी कर रहा है, कोई प्रोन पोजीशन कर रहा है, कोई सीपीआर कर रहा है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो ऐसी सिचुएशन में पेशेंट को एरोसॉल से भी खतरा हो सकता है, तो one has to be careful about aerosol. But aerosol, next slide please. Aerosol is not the normal mode of transmission, but it can occur in special circumstances. Next slide. By slide change करने वालों को पता नहीं चल रहा है, kindly tell them to change the slide fast. Patient को symptoms क्या होते हैं, ये आपको मालूम है कि incubation period इसका लगभग 1 से लेके 12 दिन होता है, एवरेज 5-6 दिन होता है। मेजर सिम्टम लेक पेशेंट्स को फीवर, 98% लोगों को, 60-70% को कफ होती है, कईयों को माइल्जिया और फैटीग वगैरह होता है। ध्यान रहे, नेक्स्ट नेक्स्ट प्लीज, या विनय बी लिटिल फास्ट सर, इट विल टेक 5 seconds टू शो दैट चेंजेस इन स्लीपिंग, प्लीज गो बैक, प्लीज गो बैक। अगर आप देखें जो डिजीज है, 80% में ये डिजीज माइल्ड है और इन लोगों को पता भी नहीं चलता कि वायरस इंफेक्शन हुई है। सिर्फ 5 से 20% लोग हैं जिसमें सीवियर या क्रिटिकल डिजीज होती है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब ये देखा जाए कि क्रिटिकल डिजीज या सीवियर डिजीज होती किसकी है, ये चाइनीज स्टडी का जो जिस्ट निकाला गया, उन्होंने पाया कि वो लोग जिनको ब्लड प्रेशर है, जिनको डायबिटीज है, जिनको कोरोनरी हार्ट डिजीज है या जिनको सेरिब्रोवास्कुलर डिजीज है, वो एक वल्नरेबल पॉपुलेशन थी। नेक्स्ट, वो वल्नरेबल पॉपुलेशन है जिसको कोविड ये डिजीज सीवियर टाइप हो रही है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यूएस डेटा दिखाता है
कि 99.2% पेशेंट्स जो मरे उसमें कोई ना कोई अंडरलाइंग डिजीज थी। नेक्स्ट स्लाइड। और इसी तरह अगर आप इटली का डाटा देखें, वहां भी वही 98.8%, यानी कि 99% को लगभग एक और लगभग 50% को तीन या ज्यादा कोमॉर्बिडिटीज थी। यानी कि ये ध्यान रहे कि दिस डिजीज इज बेसिकली सीवियर डिजीज is occurring in patients who have got underlying illness. Next slide. अगर एज देखी जाए, ये चाइनीज डेटा था, जब उन्होंने देखा कि 80 साल से लोगों को 15% mortality है, जबकि यंग पॉपुलेशन में hardly 1000 में से एक आदमी मरेगा। नेक्स्ट स्लाइड। और जब ये इटली में देखा गया, इटली में बूढ़े लोग बहुत ज्यादा है। अगर आप देखें वर्ल्ड में जापान के बाद इटली ऐसा मुल्क है जहां पे 23% पॉपुलेशन 65 साल से ऊपर है। उन्होंने जब अपने डेथ्स को एनालाइज किया तो वही देखा कि 83% डेथ्स 70 साल से बड़ों वालों को हुई थी। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। नेक्स्ट। नेक्स्ट स्लाइड। It's done here, sir. 2 seconds, it will show there. US data भी वही दिखाता है कि New York का जो analysis data का चल रहा है कि majority जो थे 70 साल से ऊपर वाले patient थे। Next slide. और वही Spain का data दिखा रहा है कि अगर आदमी 80-90 साल से ऊपर था तो risk of death was very high, 24-25%, और अगर वो young है तो hardly there is any risk. तो जस्ट यही है कि ये बीमारी उन्हीं लोगों को होगी, सीवियर डिजीज, जिनको या कोई अंडरलाइंग कोमॉर्बिडिटी है या उम्र में बहुत ज्यादा है। ध्यान रहे यंग जनरेशन को ये बीमारी माइल्ड रहती है और पता भी नहीं चलता कि पेशेंट सफर कर रहा है, क्योंकि 80% लोग वैसे ही ठीक हो जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। एक मुद्दा जो आपको पता रहे कि हेल्थ केयर वर्कर्स काफी अफेक्ट होते हैं, ये चाइनीज डेटा था जहां पे 3300 हेल्थ केयर वर्कर अफेक्ट हुए थे। नेक्स्ट स्लाइड। और ये यूएस का डेटा है, 15 अप्रैल तक का पब्लिश हुआ था, वहां पे लगभग 10,000 यूएस हेल्थ केयर वर्कर्स अफेक्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट। और ये भी ध्यान रहे कि 55% को कोविड हुआ वहां पर जो वर्क प्लेस में, और आधों को कोविड हुआ कम्युनिटी घर जाके। नेक्स्ट स्लाइड। कैन आई हैव नेक्स्ट स्लाइड। इटली में भी वही 9% जो पेशेंट्स थे वो हेल्थ केयर वर्कर्स थे। नेक्स्ट स्लाइड। और स्पेन में आप देखिए उससे भी ज्यादा, 14% पेशेंट्स कोविड के जो अफेक्टेड पेशेंट थे दे वर हेल्थ केयर वर्कर्स। नेक्स्ट स्लाइड। ये आप लोगों को डायलिसिस टेक्नीशियंस को ध्यान रहे कि देखिए 10% लोग तो कोविड से अफेक्टेड जैसे बाकी लोग अफेक्ट होते हैं, हमें रिस्क डबल है। एक तो कम्युनिटी रिस्क है ही, और दूसरा रिस्क है हमें अपने हॉस्पिटल में एक्सपोजर टू पेशेंट्स। 10% पूरी दुनिया में हेल्थ केयर वर्कर अफेक्ट हो रहे हैं, और ये देखा गया है कि 20% लोग काम से एब्सेंट रहेंगे। आई विल समराइज हियर एनफ टू से पूरे दुनिया में 210 कंट्रीज में कोविड फैला हुआ है। डिजीज मैन टू मैन स्प्रेड करती है ड्रॉपलेट से। 80% को माइल्ड डिजीज है, उनको पता भी नहीं चलता कई बार, और वो एसिम्प्टोमेटिक रहते हैं। और यही सबसे खतरनाक लोग हैं कि पेशेंट में आपके पास आ भी रहे हैं, आपको पता ही नहीं चलेगा उसे तकलीफ है। सीवियर डिजीज उन्हीं को होगी जो ओल्ड लोग हैं या जिनको कोमॉर्बिडिटीज है। ए माइनॉरिटी 5% विल रिक्वायर आईसीयू केयर। डेथ रेट इन यंगर पॉपुलेशन इज वेरी मिनिमल 0.1% एंड दोज ओवर 80 इयर्स इज 15%। हमें ध्यान रहे कि 10% ऑफ हेल्थ केयर वर्कर्स भी अफेक्टेड है। बड़े सेंटर्स में 20% लोग एब्सेंट रहेंगे और छोटे सेंटर्स में उससे भी ज्यादा,
क्योंकि 10% तो खुद अफेक्ट होंगे, ये भी हो सकता है उनके घर में उनकी वाइफ अफेक्ट हो गई हो, बच्चा अफेक्ट हो गया हो, पेरेंट अफेक्ट हो गया हो। कई लोगों को कोरोना साइकोसिस हो जाता है, वो डर जाते हैं, वो आना नहीं चाहते। कई लोगों को ऐसा होता है कि ट्रैफिक या ट्रांसपोर्ट नहीं मिलता। तो यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर 20% एब्सेंटिज्म इन दिस। आई थिंक आई विल स्टॉप हियर। मैं डॉक्टर भल्ला से रिक्वेस्ट करूंगा, डॉक्टर भल्ला ये बताइए कि हमें डायलिसिस पॉपुलेशन को ऐसी क्या चीज है जो विच इज बॉदरिंग अस। थैंक यू डॉक्टर वर्मा। मे आई हैव द स्लाइड्स प्लीज। या विनय, डॉक्टर भल्ला स्लाइड। So at the outset, I would like to thank MicroLab for conceptualizing this webinar, because this is very important, because it is first time a disease which is not only causing problems to the patient, but even to the healthcare workers, doctors, nurses, technicians, hospital staff. So that's why it is very important. And this virus actually involves now every organ of the body. It started from lungs, but now we know that kidneys are also affected, diarrhea, then brain, so our coagulation system. So every system practically is being affected through this virus. We are concerned because kidneys are definitely seriously affected because of virus. Next slide, please. Now this virus is an acute respiratory disease caused by novel coronavirus SARS infection, and patients who are already having pre-existing diseases like diabetes, hypertension, cardiovascular disease, or cancer, they are more prone, which has already been highlighted by Dr. Verma. But kidney disease patients, like chronic kidney disease patients not on dialysis, patients on dialysis, and those which are kidney transplant recipients, this is the broadly three groups of kidney disease patients. They are all having one thing common, that they are all immune suppressed state. So the immunity is already low in all these three groups. And there are some kidney patients who are, because of the disease, they are already on immunosuppressive drugs. Next slide, please. So now in one study, they found that there were certain kidney abnormalities we found in these COVID-19 positive patients, like proteinuria, hematuria, elevated serum creatinine, elevated blood urea nitrogen, and fall in GFR. This was found that as laboratory findings, these patients were having kidney abnormalities. Next slide, please. So the patients who are having chronic kidney disease, we advise the patients that whatever medicines they are taking, especially like they are taking some ACE inhibitor or ARBs, they should continue those medicines, should not stop these medicines. This is very important. Now coming to patients, some like SLE patients, ANCA positive patients, or some vasculitis patients, they are on some immunosuppressive drugs like MMF, azathioprine, tacrolimus, cyclosporine, or steroids. So they should continue their medicines unless alerted, there is a specific reason to decrease the dose. And another is that these patients who are having more pre-existing diseases are more susceptible to the disease. Next slide, please. Now, kidney disease is associated with, this is a very important paper which came in Kidney International only recently still for publication. Next slide, please. And the inference was that there was a significant prevalence of kidney abnormalities in these patients. 14.4% had elevated serum creatinine. So this is very important that kidneys are affected in majority of the patients. And fall in GFR, less than 60 was in 13.1% of patients. And about 43.9% had proteinuria, 26.7% had hematuria, and 5.1% had acute kidney injury. This acute kidney injury is variable in different series. In some series reported as high as 50%, depending on the age and comorbidities of the patient population. Now, if you see already highlighted that it is the disease where the serious as a form of disease is seen in older population. And most of the time, more than 80% of the patient, younger patient, will survive. So in this paper, the conclusion was that clinicians should increase their awareness of kidney disease in patients with COVID-19. This is very important that we must know that this disease can cause kidney disease.
Second is that already patients who are on kidney disease, CKD or dialysis patient, they can have more severe form of disease and they can have more complications. And next is that ATI also can occur, which will be often discussed by Dr. Manish Malik. That ATI again is seen in serious patients. And now later on, once the time will tell whether these patients will go into CKD who survive, and because they can have permanent damage to the kidneys. Next slide, please. Now, regarding dialysis population already have, in one paper in Wuhan, they found that 16% of the patients they had in a dialysis population, the 16% of the patient became COVID positive, which was a quite significant high percentage. And in that paper, they found that there was 4 out of 33 staff members, 7 patients died, healthcare workers died. So this is again a serious issue because the disease can cause morbidity and mortality to healthcare workers. So we must appreciate that this is a vulnerable group, and whether these patients who are immune suppressed patients, whether they will have a mild disease or they will have a severe disease, again, we require further data to find, depending upon once we've had more population and more duration, we'll have the randomized control studies. Next slide, please. Thank you very much. I think Dr. Bhalla has given a viewpoint that our patients are older, our patients have got comorbidities, so we expect that our patients will be more vulnerable to develop COVID. Now I will request Mr. Satendra Sharma. He's a very senior dialysis technician from Loknath Jayaprakash Hospital and is an ex-secretary also, to talk on latest guidelines for dialysis during these times. I'll request him to stick to 10 minutes. Mr. Satendra Sharma. Can you hear me, sir? Yes. Yeah, yes. Can Good afternoon to all of you, sir. First of all, hello? Yeah, we can hear. Hello, Mr. Ankaraja. Yeah. Okay. First of all, I thanks to Lieutenant General Dr. P.P. Verma and Padam Shri Dr. A.K. Bhalla, Dr. Manish Malik for giving their valuable time for us and support us. And I hope in future you will also support us, sir, as in the past. On the behalf of all dialysis technologists, I thanks to the team of Micro Labs, especially Mr. N.K. Raja, Mr. Naveen, Mr. Deepak Sharma, for arranging that first webinar for dialysis technologists in this critical situation when every whole over world is in under the lockdown situation. And it is these type of program are very important, especially for dialysis technologists, because dialysis technologists are on the highest risk to receive many types of infections like hepatitis B, hepatitis C or HIV, or that is the new problem हमारे सामने आ गई है कि जो टच करने से हमें हो जाती है. तो this type of program है, इस पे बार-बार highlight क्यों करना चाहता हूँ वो इसलिए सब पूरे hospital में every worker is working there. मैं किसी के काम को कम या ज्यादा नहीं करना चाहता, but आप देखिए सर, सिस्टर अपना काम करेंगे, डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया, मेडिसिन दिया, बीपी चेक किया और ज्यादा ज्यादा एक इंटाकैथ लगाया, 16 नंबर 17 नंबर नोट 16 नंबर 20 नंबर 24 नंबर जस्ट 5 टू 10 मिनट मैक्सिमम. लैब के अंदर पहले बहुत ज्यादा इन्फेक्शन होता था बिकॉज वहां पर उनको तो पहले चेक करना होता था. आजकल एडवांस एनालाइजर आ गए हैं, वहां पे कोई अब रिस्क की प्रॉब्लम नहीं है. बट डायलिसिस यूनिट के अंदर एक डायलिसिस टेक्नोलॉजिस्ट और पेशेंट के बीच में 4 से 5 घंटे का कनेक्शन होता है और ड्यूरिंग डायलिसिस कम से कम 7 से 8 बार बीपी चेक करना पड़ेगा. ड्यूरिंग डायलिसिस सो मेनी कॉम्प्लिकेशन लाइक हाइपोटेंशन है, मसल्स क्रैम्प है और एक्सरसाइज से ब्लीडिंग है, फिस्टुला नीडल काउंटर कर गई है और कभी कभी वोमिटिंग भी आता है. तो हर कुछ टेक्नोलॉजिस्ट पेशेंट को छोड़ के नहीं जा सकता, 5 घंटे कंटिन्यू वो उसके टच में रहेगा. तो सबसे ज्यादा रिस्क पे सर डायलिसिस टेक्नोलॉजिस्ट है आज की डेट में पूरे वर्ल्ड के अंदर.
आप इसका एक दूसरा एग्जांपल है सर, फौजी अपना काम कर रहे हैं, जो एक दिल्ली कैंट में भी फौजी बैठे हैं, आई सैल्यूट देम, बट जो फ्रंट लाइन पर बॉर्डर पे बैठे हैं उनको ज्यादा रिस्क है, जो दिल्ली में बैठे उनका मुकाबले उनका ज्यादा रिस्क है। सेम कंडीशन डायलिस टेक्नोलॉजिस्ट की है, और इस तरह के प्रोग्राम आप अरेंज किए, दैट इज वेरी गुड, और आई थैंक्स टू Go for my topic today. My topic is universal precautions, revised guidelines for the DICE technologies in COVID-19. The history of COVID-19 is just 4 months old. So there is no so many guidelines. There is no any research have been done. There is no any thesis or literature at present. But our nephrologist and Indian Society of Nephrology, Government of India, give some guidelines on the basis of information they receive from the ACTRIMS. So I will try to focus on some important points today. Next slide, please. First of all, for the new generation, I want to give the full form of COVID-19. CO stands for the corona, VI stands for the virus, and D stand for the disease, and it identified in 2019. So full form is coronavirus disease 19, and nickname is COVID-19. Yes, it. So maintenance dialysis per patient, हमारी dialysis unit में हर shift में एक किसी भी एक सिस्टर को, एक डॉक्टर को, एक टेक्नोलॉजिस्ट की एक ड्यूटी लगा दी है हर शिफ्ट में कि वो डायलिसिस स्टार्ट होने के एक घंटे के बाद जाए और सभी पेशेंट को एड्रेस करे कि प्लीज बी केयरफुल, अपना ध्यान रखिए, और स्पेशली अपना कोई भी डायलिसिस सेशन मिस मत करिए। जो भी डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया है, ट्वाइस ए वीक, थ्राइस ए वीक, जो भी है, कुछ पेशेंट को क्या होते हैं कि अंधविश्वास के कारण, किसी के कहने के कारण कि अरे हफ्ते में 3 बार आना, आप 2 बार से भी काम चल सकता है। बिल्कुल अभी इस क्रिटिकल सिचुएशन में आप कोई भी एक्सपेरिमेंट मत करिए, आप कंटिन्यू आते रहिए। अगर आपको लग रहा है कि आज मैं थोड़ा ठीक हूँ, पैसे की कमी है, मैं कल चला जाऊँगा, तो 3 घंटे बाद, 4 घंटे बाद या 5 घंटे बाद हो सकता है आपको ब्रेथलेसनेस हो जाए, फ्लूड ओवरलोड हो जाए, हाइपरकलेमिया हो जाए, और उस कंडीशन में आपको कहीं कोई स्लॉट में भी ना मिले और कोई नया सेंटर तो आपको बिल्कुल रिसीव नहीं करेगा। तो प्लीज फॉलो योर शेड्यूल प्रॉपरली, और जो भी पेशेंट हैं, हम आजकल सब पेशेंट को बोलते हैं, उनके अटेंडेंट को कोई भी अलाउ नहीं करेंगे डायलिसिस यूनिट के अंदर। वो कई बार पेशेंट हाइपर हो जाते, पेशेंट के अटेंडेंट हाइपर हो जाते हैं, दे वांट टू एंटर इन द डायलिसिस यूनिट, हमें खाना खिलाना है, हमें ये देना है, हमें मोबाइल देना, ये सारे बहाने हैं। हम उनको रिक्वेस्ट करते हैं प्लीज कोऑपरेट विद अस, क्योंकि हमारी यूनिट के अंदर 10 पेशेंट हैं, यूनिट में कभी कभी 20 पेशेंट होते हैं, तो ये पेशेंट पहले ही इम्यूनोलॉजिकली वीक होते हैं, पता नहीं किस पेशेंट को ये डिजीज है, और वो आपको भी लग सकती है, या हो सकता है एसिम्प्टोमेटिकली एट प्रेजेंट ये आपको है, तो उन पेशेंट को लगने का ज्यादा चांस है। तो किसी भी अटेंडेंट को एट प्रेजेंट हम अलाउ नहीं करेंगे डायलिसिस यूनिट में आने के लिए। नेक्स्ट स्लाइड सर, आजकल हमने वेटिंग एरिया को कम कर दिया है और रिसीविंग एरिया क्रिएट कर दिया है हर डायलिसिस यूनिट में। कोई भी पेशेंट आता है ओपीडी में, पेशेंट नेफ्रोलॉजिस्ट के पास गया, नेफ्रोलॉजिस्ट ने चेक किया, बोला यू नीड द डायलिसिस, गो टू द डायलिसिस यूनिट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल रिसीविंग एरिया में पेशेंट आएगा और वहाँ पे हमारे डॉक्टर्स या सिस्टर जाएंगी और उसकी पूरी हिस्ट्री वहाँ पे लेंगी, और उसके साथ पेशेंट के साथ उसके जो अटेंडेंट रहेंगे उसकी भी हिस्ट्री लेंगी, आपको क्या हुआ, आप कब से बीमार हो, क्या आपको कोई फीवर है, आपको खांसी है, आपको कोई और प्रॉब्लम है, उसके वाइटल्स वहाँ पे चेक किए जाएंगे, और स्पेशली उसको हम पल्स ऑक्सीमीटर से उसका पल्स रेट चेक किया जाएगा, ऑक्सीजन सेचुरेशन चेक की जाएगी, क्योंकि कभी कभी वो पेशेंट ऐसा लगता है बिल्कुल ठीक है, ऑक्सीजन सेचुरेशन कम आ रही है, तो उससे भी पता चल सकता है, और पेशेंट के अटेंडेंट से भी सारी बात पूछी जाएंगी, आपको क्या हुआ, आपकी फैमिली में क्या हुआ, आपके फैमिली में कोई बाहर से घूम के आया, आपके पड़ोस में कोई ऐसा पेशेंट है जिसके टच में आप आए हो, ये सारी हिस्ट्री लेना आज की डेट में बहुत जरूरी हो गया है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। हाँ,
वेटिंग एरिया की वैसे आजकल कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सभी पेशेंट को एडवाइज करते हैं कि आप अपने टाइम से निकल दिए अकॉर्डिंग योर शेड्यूल। आपको 12 बजे का टाइम दिया, आप 11:30 बजे घर से निकल दिए, आप फोन पर बता दिए सर आई एम ऑन द वे, हम आ रहा हूँ, 5 मिनट हम वेट करेंगे, 10 मिनट वेट करेंगे। वेटिंग एरिया में आप सपोज मेरे पास 20 मशीन है, आप पे 20 पेशेंट वेटिंग एरिया में आके बैठेंगे तो देट इज वेरी रिस्की। तो हम बहुत मिनिमम, अगर बहुत प्रॉब्लम है, आपके पास कोई छोड़ने वाला नहीं है, एम्बुलेंस से आप आए हैं, आपको मजबूरी है, एम्बुलेंस वाला छोड़ के चला गया, ठीक है, आप वेटिंग एरिया में बैठिए। बाकी सभी पेशेंट ऐसा नहीं कर सकते, अगर वहाँ बैठेंगे तो किसी ना किसी को रिस्क फैक्टर होगा। और वहाँ पे भी अगर आप बैठें तो आप सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखिए, आप वहाँ पे एक चेयर छोड़ के, दो चेयर छोड़ के, जितना भी मैक्सिमम हो सकता है सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रख के वहाँ बैठिए। और हम स्टाफ को भी डायलिस टेक्नोलॉजिस्ट या सभी को बताते हैं प्रोवाइड टू डायलिस पेशेंट पूरा उनका शेड्यूल बना दिए, आपको 3 बजे आना, आपको मंडे आना, आपको ट्यूजडे आना, आपको वेडनेसडे आना, और आपकी ड्यूटी आपका शेड्यूल क्या है, 12 बजे का है, फर्स्ट शिफ्ट है, सेकंड शिफ्ट है, थर्ड शिफ्ट है, ये पूरी शिफ्ट है। थैंक यू सर। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट, ये स्क्रीन ऑफ द पेशेंट इज मोस्ट इम्पोर्टेंट इसके लिए, क्योंकि आजकल जो पेशेंट आ रहे हैं एसिम्प्टोमेटिक पेशेंट भी हो सकते हैं, तो वो हमारी सिस्टर्स या डॉक्टर्स जो भी है उनको पूरी स्क्रीनिंग, जब पेशेंट आता है तो पूरी स्क्रीनिंग, आपको बुखार है, कब से है बुखार, नहीं है ठीक है, गला खराब है, खांसी है, नहीं है बिल्कुल ठीक है, आपको सांस लेने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सांस आपको वहीं पे हम उसका ऑक्सीजन सेचुरेशन चेक करेंगे, और कोई ऐसी आपको सांस लेने में तकलीफ है, वेट चेक करेंगे, फ्लूर ओवरलोड के कारण है, हो सकता है उसके कारण हो, अगर फिर भी फ्लूर ओवरलोड नहीं है, फिर भी प्रॉब्लम है, तो ये डाउटफुल केस है, तब हम उनको आगे इमरजेंसी में रेफर करेंगे कि आप डायलिसिस के लिए हम प्रोसीड नहीं करेंगे। अगर ये सब कुछ ठीक है देन वी पेशेंट को रिसीव करेंगे डायलिसिस यूनिट के अंदर, अदरवाइज वी विल रेफर टू फॉर द इमरजेंसी, और वहाँ पे पेशेंट की पूरी हिस्ट्री होगी, वहाँ पे पूरा चेकअप होगा, अगर वहाँ से सब पास आउट होकर डायलिसिस यूनिट में आता है देन वी विल रिसीव द पेशेंट, अदरवाइज इमरजेंसी में पूरा कोविड के लिए चेक करके उसके बाद हम रिसीव करेंगे, या इमरजेंसी डायलिसिस वी विल ट्रीट पेशेंट एज ए पॉजिटिव पेशेंट, और उसके लिए पूरा पेशेंट की हिस्ट्री डायग्नोस, उसकी फैमिली की हिस्ट्री और उसके रिश्तेदारों की हिस्ट्री, ये सारी हिस्ट्री आजकल उस चार्ट में हम लेते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सर प्रिवेंशन इज बेटर देन द क्योर, और मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग है ये पेशेंट के लिए भी और हेल्थ वर्कर के लिए भी, डायलिस टेक्नोलॉजिस्ट के लिए भी, और डायलिस टेक्नोलॉजिस्ट आर ऑन द, मैं फिर बोलूँगा, मैं ऑन द मैक्सिमम रिस्क टू रिसीव एनी टाइप ऑफ इन्फेक्शन, हेपेटाइटिस बी है, सी है, HIV है, या कोरोना COVID-19 आ गया, और इसके लिए मैं बोलूँगा तो हम डायलिस यूनिट के लिए अंदर जब भी हमारा कोई ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है या कोई भी कॉन्फ्रेंस होती है, यूनिवर्सल प्रिकॉशंस का टॉपिक होता है, उसमें हम सबसे पहले हमारा सबसे ज़्यादा फोकस होता है हैंड वॉशिंग के ऊपर, पर अब उससे भी ज़्यादा फोकस हमारा होना चाहिए प्रॉपर यूज ऑफ मास्क, मास्क के ऊपर सबसे ज़्यादा होना चाहिए, कि पेशेंट को हम डायलिसिस यूनिट में जब लेंगे जब वो मास्क लगा के आएगा। और इसकी इम्पोर्टेंट क्या है सर, अगर पेशेंट ने मास्क नहीं लगाया और मैंने N95 मास्क लगाया है या सर्जिकल मास्क लगाया, मैंने पूरा मास्क या पूरी PPE किट पहनी हुई है, फिर भी मेरे को चांस होंगे 70% में मुझे इन्फेक्शन हो सकता है। और अगर मैंने मास्क नहीं लगाया, पेशेंट ने मास्क पूरी तरह लगाया, देन चांस विल बी रिड्यूस टू बिलो 30%, तब 30% होंगे। और अगर हम दोनों ने मास्क लगाया, पेशेंट ने भी मास्क लगाया, मैंने भी मास्क लगाया, चांस विल बी ओनली 1-2%। तो और मास्क का प्रॉपर यूज, सब मास्क, कुछ पेशेंट हम आते हैं वो देखते हैं कि जस्ट लाइक आई थो ये मास्क लगा हुआ है कि मास्क लगा गया है, दैट इज नॉट प्रॉपर टेक्निक, मास्क शुड बी लाइक हेयर, पूरा मास्क ये कवर होना चाहिए, नॉट ये, बहुत सारे पेशेंट या स्टाफ वर्कर ऐसे लगा कर रहते, दैट इज नॉट द गुड टेक्निक, मास्क की पूरी टेक्निक ये हमारे जो नेक्स्ट स्पीकर है दे विल एक्सप्लेन यू इन ब्रीफ। मास्क मोस्ट इम्पोर्टेंट है, हैंड वॉशिंग मोस्ट इम्पोर्टेंट है, और सबसे बड़ी बात पेशेंट को, स्टाफ को, फैमिली को, सबको जो खांसी आने की जो तरीका है उनको बताया जाए, जो उसकी टेक्निक है खांसी, और उसको कैसे डिस्पोज करना, यूज ऑफ टिश्यू पेपर, और वहाँ पर प्रॉपर बायोमेडिकल वेस्टेज का जो डस्टबिन है येलो कलर का वो, और हैंड सैनिटाइजर,
ये सब पेशेंट को भी प्रोवाइड करा जाए, हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए भी होना चाहिए, और हेल्थ केयर वर्कर्स को जैसे पेशेंट को रिसीव करें तो ग्लव्स उस टाइम पे रिसीविंग के टाइम पे एग्जामिनेशन ग्लव्स वहाँ होने चाहिए और हैंड वॉशिंग, ये प्रॉपर टेक्निक है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। दैट इज द फुल, इफ यू आर एक्सपोज्ड टू द कोविड 19 पॉजिटिव पेशेंट तो ये मेरा टॉपिक नहीं है, आवर नेक्स्ट स्पीकर विल एक्सप्लेन यू, बट ये मैं बता देता हूँ। पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट पूरी तरह से अपने सिर को पूरा कवर करिए, अपने गॉगल्स पूरे लगाइए, फेस शील्ड लगाइए, शो कवर लगाइए, सर्जिकल मास्क जो भी है, ग्लव्स पहनिए पूरी तरह डबल जो भी है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। इफ यू एक्सपोज आप कोविड 19 पॉजिटिव पेशेंट के पास जा रहे हैं तब आप बहुत जरूरी है कि सर्जिकल मास्क, थ्री लेयर मास्क, ये दैट इज इम्पोर्टेंट फॉर द पेशेंट। डायलिसिस यूनिट में घुसने से पहले पेशेंट के पास ये मास्क होना चाहिए, और डेडिकेटेड जो स्टाफ जो भी डायलिसिस टेक्नोलॉजी को डील कर रहा है उसके पास पूरी अपनी पर्सनल प्रोटेक्टिव किट जो भी उसने पहना है वो, अब वो पूरी किट के बारे में मैंने हमारे नेक्स्ट स्पीकर बताएंगे, बाकी वो पूरी किट यूज होनी चाहिए। और आइडियली पेशेंट को आइसोलेट होना चाहिए बिकॉज डिस्पाइट ऑफ यूजिंग प्रॉपर यूनिवर्सल प्रिकॉशंस स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन बिटवीन पेशेंट टू पेशेंट डू ऑकर्स इन डायलिसिस। आपने देखा होगा पेशेंट आया और एक महीने से दो महीने तीन महीने से डायलिसिस करा रहा, उसके बाद हेपेटाइटिस सी हो गया, हेपेटाइटिस डी हो गया, ये बहुत बार हो जाते हैं, हम कितना भी वो करें। तो इंडियन सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी रिकमेंडेड दैट पेशेंट मस्ट बी आइसोलेटेड, और इस कोविड 19 के लिए तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गया है क्योंकि उनके लिए तो हमारे पास ब्लड के कॉन्टैक्ट में आने से होता था, यहाँ तो टच करने से या हमारे खांसने से या छींकने से ही हो जाता है। तो पेशेंट शुड बी आइसोलेटेड। अब कहीं इमरजेंसी है आपके पास नहीं है इस टाइम पे आइसोलेशन का प्रोवाइड नहीं कर सके, लाइफ और डेथ का सवाल है, अर्जेंसी है, डायलिसिस करना ही है, तो कोशिश करेंगे कि लास्ट शिफ्ट जो हमारी है उसमें करें, या लास्ट कॉर्नर वाला बेड हो उसमें कर सकते हैं, या बीच का एक बेड निकाल दिया जाए और बीच में इस तरह का कर्टन दे दिया जाए, जस्ट लाइक जब हम किसी दुकान पर आपने देखा होगा एसी के लिए हम ट्रांसपेरेंट एक सीट प्लास्टिक की डाल देते हैं, उस तरह का कर्टन कोई होना चाहिए जो बीच में मीडिएटर का काम करे, और वहाँ पर हम उन पेशेंट को आइसोलेट करके वहाँ पर डायलिसिस कर सकते हैं। और उसके बाद वहाँ जहाँ हम डायलिसिस करेंगे वहाँ पर पूरा चीज हमारे पास सर्जिकल ग्लव्स, मास्क और हैंड सैनिटाइजर ये सब होना चाहिए, और वहाँ का जो सफाई है दो ये 6 से 8 घंटे लिखा हुआ था, पर ये नहीं, हमारे यहाँ हर शिफ्ट के बाद पहली शिफ्ट स्टार्ट होने से पहले और शिफ्ट स्टार्ट होने के बंद होने के बाद हर तरह की पूरी पूरा फ्लोर पे पोचा सफाई होनी चाहिए, और उसके बाद हम आगे की शिफ्ट लेंगे। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। हैंड वॉशिंग के लिए ये मैं नहीं बताऊँगा, हमारे जो नेक्स्ट स्पीकर हैं दे विल गिविंग यू इन डिटेल की हैंड वॉशिंग कितना इम्पोर्टेंट है, ये सभी हमारे डायलिसिस टेक्नोलॉजिस्ट उसके बारे में जानते हैं। डिसइंफेक्शन एंड डिस्पोजल प्रैक्टिस इन डायलिसिस यूनिट, मैं बहुत गर्व के साथ कह सकता हूँ सर हमारे डायलिसिस टेक्नोलॉजिस्ट इसके बारे में बहुत अच्छी तरह से अवेयर हैं, वे जानते हैं कि उनकी लाइफ कितनी रिस्क में होती है, इसलिए वो इसके लिए बहुत डेडिकेटेड होते हैं, बहुत ध्यान रखते हैं। फिर भी नई जनरेशन के लिए मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि हमें कितना ध्यान रखना, मशीन का इंटरनल सरफेस और आउटर सरफेस वो कितना, इनसाइड से हम सिटिक एसिड देंगे, हाइपोक्लोराइड जो भी हमें रिकमेंड किया गया वो करेंगे, पर बाहर से जो टच सरफेस है उसके लिए हमें बहुत ध्यान रखना पड़ेगा हर शिफ्ट से पहले, हर शिफ्ट के बाद, और इंक्लूडिंग हमने वर्कर को स्पेशल ड्यूटी पर लगाया कि ड्यूटी के जैसे शिफ्ट चेंज होगी वो दरवाजों के हैंडल्स हैं और टॉप ऑफ द नर्सिंग स्टेशन का टेबल है, हमारा टेबल है, और बाकी जितने भी चीज़ें हैं उन सबको डिसइंफेक्ट करेगा, और मशीन का आउटसाइड जितना भी सरफेस है उस सबको क्लीन करेगा, और उसके लिए जो भी सॉल्यूशन प्रोवाइड किया गया बाय थ्रू द मैनेजमेंट, हाइपोक्लोराइड है, जो अल्कोहल है, यहाँ पे फॉर्मल्डिहाइड लिखा है, बट द यूज ऑफ फॉर्मल्डिहाइड डिक्लाइन, ये सब मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए, बहुत इरिटेटिंग है, और आज के डेट में फॉर्मल्डिहाइड का यूज मेरे ख्याल से कहीं नहीं होता, बाकी जो भी सॉल्यूशन आजकल प्रोवाइड किए गए हैं वे काफी बेटर है, वो यूज होना चाहिए। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब डायलिसिस यूनिट में पेरिटोनियल डायलिसिस जो पेशेंट हुआ ऑन सीएपीडी, तो उनके लिए एडवाइस यही है कि वे घर पे रहें,
वो सेफ रहें घर पे, जो भी उनको नेफ्रोलॉजिस्ट ने प्रेस्क्राइब किया है दिन में 3 बार या दिन में 4 बार, और वो 1.5% है 2.5% जो भी उनको परसेंटेज अकॉर्डिंग टू जो उनका वेट गेन हो रहा है, उनको अल्ट्राफिल्ट्रेशन की जरूरत है, उसके हिसाब से वो अपना वो सीएफपीडी का साइकिल प्रॉपर लेते रहे। सबसे जरूरी चीज़ है कि वो अपना स्टॉक मेंटेन करके रखें, कि ऐसा ना हो कि मेरे पास अभी आज का स्टॉक है कल मंगा लूंगा, वो कल किसी भी कारण से अगर डिलीवरी बॉय नहीं दे पाया, कंपनी वाले नहीं दे पाए, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई ऐसी अचानक प्रॉब्लम आ जाती है, वो उस टाइम पे आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आप सोचोगे कि मुझे कहीं जाके डायलिसिस ले लेता हूँ, यहाँ पे कोई भी आपको इस क्रिटिकल सिचुएशन में शायद रिसीव नहीं करेगा, एंड देट वी विल बिग प्रॉब्लम नॉट फॉर यू बट योर आपकी फैमिली के लिए भी बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। तो आप अपना स्टॉक रखें, सीएपीडी के बैग जो भी डिलीवरी बॉय आपके पास लेकर आता है उनको बाहर आप रखें, और ट्राई करें कि उनको बाहर से बाहर एक बार डिसइंफेक्ट जरूर कर लें अंदर लाने से पहले, क्योंकि आजकल बहुत ऐसे इशू आ रहे हैं कि डिलीवरी बॉय वाज इन्फेक्टेड, तो उनको वहीं पर आप एक बार डिसइंफेक्ट करके रखें। और जो नए पेशेंट हुआ वेटिंग फॉर द सीएपीडी, उनके लिए हमारे नेफ्रोलॉजिस्ट आजकल अवॉइड कर रहे हैं, उनको बोला गया अभी आप हीमोडायलिसिस पे रहिए अभी कुछ दिन के बाद, क्योंकि ऑपरेशन थिएटर्स आर मैक्सिमम क्लोज एंड मैक्सिमम हॉस्पिटल्स आर पोस्टपोन्ड और कैंसर दियर सर्जरी। एक्यूट जो पेरिटोनियल डायलिसिस है वो मजबूरी है, वो करना पड़ेगा, पेशेंट सिक है, पेशेंट हेमोडायलिसिस नहीं टॉयलेट कर पा रहा, कोई बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है, तो उनको जो भी आईसीयू में पेशेंट है वहाँ करना पड़ेगा, जो भी हमारे नेफ्रोलॉजिस्ट है डॉक्टर्स हैं उनके लिए कर रहे हैं, वो मजबूरी है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। एक्यूट रिनल फेलियर या एक्यूट किडनी इंजरी, इनके लिए मैं बहुत ज़्यादा भावुक हो जाता हूँ, और मेरी कोशिश रहती है कि सबसे पहले जो भी हमारे पास जो डॉक्टर ने प्रेस्क्राइब किया उनको हेमोडायलिसिस प्रेस्क्राइब किया, सीआरटी प्रेस्क्राइब किया, जो भी किया, इनको पहले एडवांटेज होनी चाहिए, इनको ऑन टाइम पहले मिलना चाहिए। अगर कहीं पे ये प्रॉब्लम है कि हमारे पास अभी एक ही मशीन है, एक मेंटेनेंस हेमोडायलिसिस के लिए पेशेंट है, तो मेरी जो अपनी वो है वो मैं एआरएफ वाले पेशेंट को पहले प्रेस्क्राइब करूँगा, क्योंकि मेंटेनेंस हेमोडायलिसिस का पेशेंट 3-4 घंटे वेट करेगा, और इसको अगर एक्यूट किडनी इंजरी वाले पेशेंट को ये टाइम से मिलेगा तो पूरी लाइफ के लिए ठीक हो सकता है। तो पहले इसको प्रेस्क्राइब, जहाँ भी अगर वो आईसीयू में है तो हम मशीन वहाँ लेके जाएंगे, अधिकतर आईसीयू में आजकल आरओ का कनेक्शन है, अदरवाइज पोर्टेबल आरओ अधिकतर हॉस्पिटल्स में, और सीआरटी मशीन वहाँ जा सकती है। मैंने गंगाराम हॉस्पिटल में मैंने बहुत बार देखा है, एक्सपर्ट है वहाँ पे मिस्टर मनोज शर्मा, संजीव आनंद, मैं वो बार बार मुझे बताते रहते हैं हमारे यहाँ कितने सीआरटी चल रहे हैं। और उसके अलावा सीआरटी अगर चल रही है तो उसके लिए वो आजकल जो हमारे नेफ्रोलॉजिस्ट सजेस्ट कर रहे हैं, वे सजेस्ट कर रहे हैं कि जो स्टराइल रिप्लेसमेंट फूड है वो उनको दिया जाए तो ज़्यादा बेटर है इस कंडीशन में। और अगर जो पेशेंट इन सेप्टिक शॉक में, सेप्टिसीमिया का पेशेंट है, बहुत एंडोटॉक्सिन्स रेज हैं, साइटोकाइंस बढ़े हुए हैं, तो उसके लिए साइटोकोड या ऑक्सीडाइसिस जो भी फिल्टर है, बहुत महंगे फिल्टर है, और इसके लिए मैं बहुत रिक्वेस्ट बार बार, मैं जब भी मैंने बोला डायलिस टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रीज को, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज कट डाउन द कॉस्ट ऑफ द ट्रीटमेंट। बहुत पुअर पेशेंट जो बिल्कुल ठीक हो सकते हैं बट दे कैन नॉट अफोर्ड, पर जो भी है एट प्रेजेंट ये मेरा टॉपिक नहीं है, बाकी मन में आया तो मैंने बोल दिया कि उसकी कॉस्ट कम होनी चाहिए उनके लिए। ये जो भी अगर फिल्टर लगाना है, उनकी लाइफ बचानी है तो लगाना पड़ेगा। फॉर द सिग्निफिकेंट ऑर्गन फेलियर असेसमेंट, जो भी सेप्टिक शॉक के पेशेंट है, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। और प्रिवेंशन मेजर, वी कैन क्रिएट सम पिलर्स, और ये टॉपिक ये यूनिवर्सल प्रिकॉशंस में आएगा, आई थिंक मिस्टर संजीव आनंद और मिस्टर पीके जैन विल एक्सप्लेन यू डिटेल्स। तो बाय द इंट्रक्शन माय मॉडरेटर आई डिलीट दिस स्लाइड, नेक्स्ट प्लीज। और ये तो हमारी डेली लाइफ का हिस्सा है, मेंटेन गुड पर्सनल हाइजीन, ये हम अपने आप को पहले ठीक रखेंगे तभी हम दूसरे की सर्विस कर पाएंगे। और फिर वही बार बार वॉश योर हैंड फ्रिक्वेंटली, 20 सेकंड के लिए आप बोल बोल बार, आप 20 सेकंड नहीं, मैं तो ये कहूँगा 25 सेकंड के लिए कीजिए, और प्रॉपर यूज ऑफ हैंड सैनिटाइजर ये। और फिर आप खांसी करने
छींकने के लिए टिश्यू पेपर का पूरा यूज आप भी यूज करिए, पेशेंट को बताइए, फैमिली को भी बताइए कैसे उसका यूज करना और उसका डिस्पोज बताइए। आप टिश्यू पेपर को यूज करके ऐसे नहीं फेंक सकते, ये हमारी पूरे देश का सवाल है, पूरी हमारे नेशन का सवाल है। आप उसका पूरा डिस्पोज कर, हम मेडिकल लाइन के हैं और हम इसके बारे में ज्यादा अच्छी तरह जानते हैं, तो हमें पेशेंट को, अपनी फैमिली को, अपने पड़ोसियों को, सबको इसके बारे में बताएंगे। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अवॉइड, सबसे पहली ये है कि हम बचें, जितना हो सकता है हम बचें, पर हम डायलिस टेक्नोलॉजी को बच नहीं सकते। हमारी ड्यूटी ऐसी है, अगर हम ही बचेंगे, हम घर में छुप के बैठ जाएंगे तो कैसे काम चलेगा। हम पूरा ड्यूटी करेंगे, हम वहाँ पे ध्यान रखेंगे, पर फिर भी मैं जो नई कमर्स है उनके लिए बोलूँगा कि ध्यान रखें जब भी आप ड्यूटी पे हैं, अपने आईज को, फेस को, नोज को, माउथ, क्योंकि दीज आर दैट पोर्शन इज द एंट्री। अपना ध्यान रखेंगे और ये सब यूनिवर्सल प्रिकॉशंस में आता है। तो नेक्स्ट स्पीकर बोलेंगे, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड। हाँ, अवॉइड सेकेंड, मैं फिर कहूंगा हमें अपनी कल्चर में आना पड़ेगा। हमारे पीएम सर बार बार बोलता है, पूरी दुनिया में हम अमेरिका के राष्ट्रपति भी डोनाल्ड ट्रंप भी हाथ जोड़ के नमस्कार कर रहे हैं, तो हमें भी नमस्ते करेंगे। किसी को रेस्पेक्ट देनी तो हम रेस्पेक्ट करेंगे, सल्यूट देंगे। बाकी आप किसिंग, हगिंग, इन शेकिंग ऑफ हैंड, इसको अवॉइड करेंगे। वो मेंटेनेंस द सोशल डिस्टेंसिंग, और हम आजकल हर पेशेंट का हमने फ्लू शीट तैयार की हुई है कि आपको बुखार आया, कब से बुखार आया, क्यों बुखार आया, ये आपको कोई वेस्कुलर एक्सीज लगा, ये इन्फेक्टेड तो नहीं, इसके कारण बुखार है, या कोई निमोनिया है उसके कारण बुखार है, ये कोविड 19 के सिम्टम तो नहीं हो सकते। ये सब हमें एक शीट उनके लिए तैयार करना पड़ेगा और वो तैयार करके रखते हैं और उसी के हिसाब से पेशेंट को हम डिवाइड कर देते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। और लास्ट में मैं ये कहूँगा कंक्लूजन में, हमें बिल्कुल तैयार रहना है, जानकार रहना और पहले से तैयारी करके रखनी। बी रेडी, बी अवेयर बिफोर यू कैन डू, वी कैन फेस दिस सिचुएशन, अल्टीमेटली वी कैन विन। थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच जितेंद्र जी, वेरी नाइस। आपसे सवाल बाद में पूछेंगे। सर आमिर खान अपोलो के सीनियर डायलिसिस टेक्नीशियन है, वो हमें पीपीई के बारे में कुछ बताएंगे। कहना चाहता हूँ कि स्पेशल थैंक डॉक्टर प्रीति वर्मा और डॉक्टर ए के भल्ला सर और मेरे कलीग्स और माइक्रो लैब जिन्होंने ये सब अरेंज किया है, उन लोगों का मैं थैंक्स करना चाहता हूँ जिन लोगों ने अपॉर्चुनिटी दी है। सर थोड़ा आवाज ऊंची, आवाज नहीं। अच्छा, आवाज आ रही सर? हाँ जी आ रहा है, थोड़ा स्पीक लिटिल लाउडर सर। अच्छा ठीक है सर, मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा डॉक्टर पीपी शर्मा सर और डॉक्टर अनिल भल्ला सर और हमारे जो माइक्रोलैब के हैं सबके, ये अपॉर्चुनिटी हमें दी है। आज हम बात करेंगे पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट पे, जो कि ये कोविड 19 में हम उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं और कैसे उसको डिस्पोज कर सकते हैं। मैं अहमद खान हूँ अपोलो हॉस्पिटल से। नेक्स्ट स्लाइड। जो इसके जो हमारे वर्कर हैं, हेल्थ केयर वर्कर हैं, जो कि कोविड 19 में एरिया में काम कर रहे हैं, उसके लिए हमारे दो स्टेप्स होते हैं जो कि सेपरेट एरियाज होते हैं। एक तो डोनिंग होता है, जो कि जहां हम कपड़े पहन सकते हैं, किट पहन सकते हैं, और दूसरा होता है डोफिंग एरिया, जो कि जहाँ पर हम जो हमने यूज़ किया है हम उसको कैसे पुट ऑफ कर सकते हैं, तो वो हम आपको बताएंगे आज। इसके लिए दोनों ही एरिया डिजाइनेटेड एरिया हैं जो कि हमारे अलग होने चाहिए, और जो हमारे इक्विपमेंट हैं, जो पीपी हैं, उनमें क्या आइटम्स होते हैं, उनमें सबसे पहले आता है आपका अल्कोहल बेस हैंड रब, जो कि एटलीस्ट 60% का अल्कोहल परसेंट होना चाहिए। दूसरा आता है शू कवर आते हैं, उसके बाद आता है N95 मास्क आता है, गॉगल्स आते हैं, और जो इम्परमीबल जो कवर होता है वो आते हैं हमारे पास, हम उसको यूज़ कर सकते हैं। प्लास्टिक एप्रिन है एंड ग्लव्स हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज़। और
जब आप कपड़े पहन रहे हैं या जो भी पीपी यूज कर रहे हैं, परफॉर्म कर रहे हैं, ये आउटसाइड हमारा एक रूम हम बना सकते हैं जो कि उसको डिजिग्नेट कर सकते हैं कि ये हमारा डोनिंग एरिया है। इसके लिए जो हमारा स्टाफ है, जो भी नर्स या टेक्नीशियंस हैं, उनको सबसे पहले एक बार प्रिपेयर होना पड़ेगा, यानी कि मेंटली प्रिपेयर्ड कि हम लोग जो हम लोगों ने किया है, जो हम लोग ट्रेंड हैं, हम जो पेशेंट केयर में हैं और पेशेंट की लाइफ के लिए हैं, हम लोग बोल सकते हैं कि वी आर बॉर्न फॉर पेशेंट। I think his line is disconnected. आवाज नहीं आ रही आपकी। Line disconnect हो गया लारा। सबसे पहले, हाँ अब आ गई स्लाइड आ गई। हम सबसे पहले अपने आप को जो प्रिपेयर करेंगे, और हमें अगर कुछ खाना पीना भी है, अगर हमें वाटर भी पीना है तो हम उतना ही पियेंगे जितना हमें जरूरत है। अगर मान लीजिए कि आपने ज्यादा खा लिया, ज्यादा पी लिया, तो आपको बीच में पेशाब भी जाना पड़ेगा, बीच में यूरिन के लिए वॉशरूम आप यूज करेंगे। तो ऐसे करिए कि जितनी एपिटाइट है आप उतना ही खाएं, उतना ही वाटर पिएं, और वॉशरूम भी पहले ही कर लें। वॉशरूम आप जो है पहले जा सकते हैं, जिससे कि आपको बीच में ना जाना पड़े, क्योंकि जिस काम के लिए आप जा रहे हैं आप बिल्कुल पैक होके जाएंगे, तो आपको बीच में बाहर आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा, और जो आपके पास पीपीटी जो पीपी आइटम्स हैं, उनको एक बार आप इंश्योर हो जाएं कि वो सही है और गुड कंडीशन में है और गुड क्वालिटी के हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब इसमें आपके जो ये स्लाइड कुछ गड़बड़ हो रही है। या विनय, कैन यू जस्ट गो बैक एंड कम फ्रंट? आई थिंक देयर इज सम नेटवर्क। हां, कम फॉरवर्ड ऑन नेक्स्ट स्लाइड। आई थिंक नेक्स्ट स्लाइड इज बेटर, बट दिस पर्टिकुलर स्लाइड इज हैविंग एन इश्यू। हां, कोई बात नहीं सर, मैं बताता हूं। सबसे पहले जो है ये शू कवर आते हैं, जो शू कवर है आप उनको सबसे पहले शू कवर पहनेंगे, उसके बाद फिर आप हैंड हाइजीन करेंगे, अल्कोहल बेस्ड हैंड रब यूज करेंगे, और उसके बाद फिर इनर ग्लव्स पहनेंगे। हैंड हाइजीन के बाद फिर इनर ग्लव्स पहनेंगे, उसके बाद फिर आप जो कवर है आपका, जो आपने कवर लिया है, अपने साइज के हिसाब से, वो लार्ज हो, मीडियम हो, स्मॉल हो, अपने हिसाब से आप देख लें, क्योंकि जो कवर आप लेंगे अगर आपने टाइट पहन लिया तो आपको मूवमेंट में प्रॉब्लम होगी या वो फट भी सकता है कहीं से, तो इसलिए आप अपने साइज के हिसाब से कवर चुने, उसको ले। उसके बाद फिर आप N95 मास्क पहनेंगे, जो कि नोज पिन अप साइड में होनी चाहिए। आप उसको जो पिन को नोज के ऊपर दबा के उसका वे बना सकते हैं, तो आपको सांस लेने में आसानी होगी। उसके बाद फिर आप जो एक हुड कवर आता है या फेस शील्ड आती है, उसके ऊपर से वो ले सकते हैं, आप उसको कर सकते हैं, और अपने अपने हेयर वगैरह और ईयर वगैरह, उसको नेक जो स्किन कोई एक्सपोज नहीं होनी चाहिए उसको कर सकते हैं, और आउटर प्लास्टिक कैप्रिन उसके ऊपर से पहन सकते हैं। फिर ये करने के बाद आप एक आउटर ग्लव्स फिर पहन सकते हैं, और उसके ऊपर से फिर अपने फेस शील्ड के अपना फेस शील्ड लगा के, गॉगल्स लगा के आप अंदर जा सकते हैं। और एक और है कि ये जो आपने ये जो पहना है, आप इसको पहनने में अपने किसी साथी की किसी की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि जो आप किट पहन रहे हैं उसको पीछे से बांधना भी पड़ेगा, और नॉट ऐसी इजी नॉट बांधेंगे, जब खोलेंगे तो आप वो आसानी से खुल सकती है। तो अपने किसी हेल्प अपने किसी वर्कर के अपने किसी अपने साथी की हेल्प ले सकते हैं, और जो आपने पहना है उसको देख सकते हैं कि आपकी कोई स्किन एक्सपोज तो नहीं हो रही है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। ये डोनिंग ऑफ पीपी है। जब से अब आप इसमें देख सकते हैं, जब आप अगर कोई भी अपनी किट पहनने जा रहे हैं तो आप रिमूव, सॉरी सर थोड़ा आवाज नहीं है, आवाज नहीं आ रही है। हाँ, मे बी के थोड़ी सी आवाज ठीक है। नंबर एक, जो जब आप पहनेंगे तो आप अपने जो भी ज्वेलरी है आपके पर्स में, अगर पॉकेट में पर्स रखा है या कोई वॉच पहनी हुई है, आप वो सब निकाल सकते हैं, उसको निकाल के कहीं एक अपने लॉकर में रख सकते हैं, और एक वियर नॉर्मल स्क्रब पहन सकते हैं आप। उसके बाद आप हैंड हाइजीन कर सकते हैं, हैंड हाइजीन करने के बाद आप मास्क पहन सकते हैं, फिर कैप पहन सकते हैं, उसके बाद आप जो प्रोटेक्टिव आपको दिया गया एप्रिन वो पहन सकते हैं, उसके बाद आप एक स्टराइल ग्लव्स आपको पहनना पड़ेगा, और एक सर्जिकल मास्क जो 95 है वो पहनना पड़ेगा, और उसके बाद आप गॉगल्स पहन सकते हैं, या आपका ऊपर का सरफेस हो गया, शू कवर ऑलरेडी पहन चुके हैं आप। उसके बाद जो आपने वियर सर्जिकल मास्क, गॉगल्स और कवर पहना है, आप जो शू कवर पहनेंगे उसके नीचे आप अपने कोई स्लीपर पहन सकते हैं जो आपको
आपको चलने में कंफर्टेबल हो, क्योंकि इतना ज्यादा पहन लेंगे तो आपको चलने में आप कहीं गिर ना जाए, पैर ना, आपका पैर ना अटक जाए, तो आप एक अच्छा सा कोई स्लीपर लेके, या जो आपको स्लीपर प्रोवाइड किए गए हैं उसके अपने साइज के हिसाब से उसके ऊपर शू कवर पहन सकते हैं। शू कवर के बाद फिर आप हैंड हाइजीन परफॉर्म कर सकते हैं, और जो वार्ड उसके बाद फिर एग्जामिनेशन ग्लव्स पहन के फिर आप अंदर जा सकते हैं। मेक श्योर के कहीं से कोई भी चीज फटी हुई ना हो, अगर फटी हुई आप उसको फिर दूसरा पहन सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है उसके, जब आप हाँ एक बात मैं बताना चाहता हूँ इससे पहले, जब आप अंदर जाएंगे तो आप जब उसके जब जा रहे हैं तो जब आप पेशेंट के पास जाएंगे तो आप अननेसेसरी कहीं पे कोई चीज टच ना करें। जिस काम के लिए जा रहे हैं अगर फिस्टुला है आप निडिल लगा रहे हैं, अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर वही करिए। अगर उसके परमा कैथ है तो अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर क्लीनिंग करिए, अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर ड्रेसिंग करिए। अगर उसके आईजे परमा कैथ है या डेवलपमेंट फीमोरल है, जो भी ग्राफ्ट है एवी ग्राफ्ट, अकॉर्डिंगली आप उसको क्लीन करेंगे। जो भी प्रोसीजर है सब वैसे ही करेंगे, और उसके बाद जब आप डायलिसिस शुरू कर देंगे तो डायलिसिस शुरू करने के बाद फिर आप अननेसेसरी अपने कहीं और टच ना करें। बार बार ये होते हुए भी कि हम अपना हाथ मुंह की तरफ ले जाते हैं, ऑलरेडी आपने मास्क पहना हुआ है, बट फिर भी कोशिश करिए कि अपना, जैसे किसी का चश्मा है कुछ है वो बार बार छूते हैं, ये सब ना करें। तो जब ये आप कर लेंगे प्रोसीजर शुरू हो जाएगा। उसके बाद फिर हमारे पास जब हम डायलिसिस करने के बाद अगर जब हम डोफिंग के लिए जाते हैं तो उसके कुछ की पॉइंट्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ कि डायलिसिस का जो डोफिंग का की पॉइंट्स हैं कि जो इसका एक डिजिग्नेटेड एरिया होना चाहिए जहाँ हम अपने जो पीपीटी किट उतार के रख सकते हैं, और उसके लिए आपके अकॉर्डिंग टू प्रोटोकॉल जो योलो बैग्स या जो भी बैग लीक प्रूफ बैग्स है उसमें ये पीपीई उतार के डालने हैं, और मिनिमल टचिंग ऑफ पीपीई बाय हेल्थ केयर वर्कर ड्यूरिंग डॉफिंग प्रोसेस। आपको बाहर से कहीं ज़्यादा टच नहीं करना है कहीं भी, और इंस्पेक्ट करना है विजिबल कंटामिनेशन का। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। स्टेप्स ऑफ डोपिंग है, आप डिसइंफेक्ट जो आपका आउटर ग्लव्स है, सबसे पहले जब आप डिजिनेक्टेड एरिया में जाएंगे डोफिंग के लिए, यानी कि जो आपने किट पहना हुआ है उसको उतारने के लिए आफ्टर प्रोसीजर जाएंगे, तो डिसइंफेक्ट करेंगे आउटर ग्लव जो पहना हुआ उसको एल्कोहल बेस्ड हैंड रब करेंगे, ठीक है। उसके बाद रिमूव जो आपने एपिन ऊपर से पहना हुआ है उसको रिमूव करेंगे, प्लास्टिक एपिन जो पहना हुआ है उसको अपने जो नेक से खींचते हुए रोल करके फ्रॉम इनसाइड टू आउट, ये इसलिए कि अवॉइड कंटामिनेशन, उसको उतार देंगे और उसको येलो बैग में डाल देंगे। फिर डिसइंफेक्ट करेंगे आउटर ग्लव्स अगेन, क्योंकि आपने एप्रिन उतारा है तो आपको फिर ग्लव्स डिसइंफेक्ट करना पड़ेगा। फिर उसके बाद रिमूव शू कवर, आप शू कवर जो आपने पहना है उसको रिमूव करेंगे, और टच ओनली इनर सरफेस व्हाइल पुटिंग इन येलो बैग। ओनली जब शू कवर रिमूव करेंगे तो उसका इनर जो साइड है वो टच करेंगे, आउटर साइड टच नहीं करेंगे। उसके बाद आप अपना जो आउटर ग्लव्स है वो उतार देंगे, आउटर ग्लव्स उतार के फिर डिसइंफेक्ट करेंगे इनर ग्लव्स को, और रिमूव करेंगे गोगल्स को जो आपने फेस शील्ड पहनी हुई है, पुल आउट फ्रॉम द हेड, यानी कि फ्रॉम द हेड आप उसको जो करेंगे कहीं भी नहीं, आप टच नहीं करेंगे, पुल आउट फ्रॉम द हेड, उसके बाद उसको आप येलो बैग में डाल देंगे। फिर आप डिसइंफेक्ट करेंगे अपने इनर ग्लव्स को, और इनर ग्लव्स को डिसइंफेक्ट करने के बाद फिर आपने जो रिमूव जो हुड पहना हुआ है पुलिंग बैकवर्ड्स एंड डिसइंफेक्ट द इनर ग्लव्स, जब आप उसको रिमूव कर दें फिर आप जो इनर ग्लव्स है फिर उसको रिमूव करेंगे। आप कुछ भी उतार रहे हैं अपना, आप उसके बाद एक बार डिसइंफेक्ट करना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि ये अवॉइड करेगा आपका कंटेमिनेशन को, ठीक है। अब उसके बाद आप कहीं भी कोई चीज टच नहीं करेंगे और अपना रिमूव करेंगे अवॉइड आउटर सरफेस कवर ऑल, जो आपका ये आउटर सरफेस है आप इसको रिमूव करेंगे, टच करेंगे ओनली इनसाइड कवर ऑल रोलिंग, आप इसको रोल करते हुए उतारेंगे ऐसे ढीले ढीले, जैसे कि आप कपड़े उतारते हैं अक्सर, जैसे हंसी मजाक में कपड़े उतारते हैं हाथ को हिलाते हुए, तो वो नीचे उतरता जाएगा, और उसको इनर साइड से रोलिंग करते हुए आप उसको नीचे डाल देंगे जमीन पर डाल के, फिर उसको इनर साइड से उठा के और येलो बैग में डाल देंगे। फिर आप इनर जो आपने इनर ग्लव्स पहना हुआ उसको डिसइंफेक्ट करेंगे, रिमूव करेंगे एंड डिस्कार्ड करेंगे इनर ग्लव्स को, और हैंड हाइजीन परफॉर्म करेंगे अल्कोहल बेस्ड हैंड रब, जो कि 6 स्टेप है जो हमारे सब हॉस्पिटल्स में बताया हुआ है। उसके बाद 6 स्टेप करने के बाद आप फिर नया पेयर ग्लव्स पहनेंगे, उसके बाद आप अपना N95 मास्क को रिमूव करेंगे। जब आप N95 रिमूव करेंगे तो उसको रिमूव करने के लिए जो आपका लोअर स्ट्रैप है सबसे पहले आप उसको अपने पीछे सर के ऊपर से आगे लाएंगे,
उसके बाद अपर स्टेप है उसको लेके फिर पीछे से लेके आगे लाएंगे, ठीक है, फिर डिसइंफेक्ट ग्लव्स बूट्स एंड रिमूव द ग्लव्स, फिर उसके बाद फिर आप डिसइंफेक्ट करेंगे और इसको फिर आप येलो बैग में डाल देंगे और हैंड हाइजीन परफॉर्म करेंगे एल्कोहल बेस्ड, एंड उसके बाद जब आपने सारा उतार दिया है उसके बाद फिर आप जाके शॉवर ले सकते हैं और एक अच्छा सा बात ले सकते हैं, यह है डॉफिंग प्रोसेस। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। डॉफिंग का प्रोसेस है, मैंने पिक्चर दी हुई है जो मैंने आपको बताया है कि हर चीज़ उतारने के बाद आपको हैंड हाइजीन करना है, आपने कपड़ा उतारा, मास्क उतारा, शू कवर उतारा या बूट उतारा है या हुड उतारा है, फेस शील्ड उतारी है, हर एक स्टेप के बाद हैंड हाइजीन मस्ट है, और सबसे बाद में करने बाद इसको ठीक से लीक प्रूफ बैग में करके फिर उसको एक डिजेक्टेड एरिया में रख के जो अकॉर्डिंग टू प्रोटोकॉल उसको डिस्कार्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। हाँ, ये मैं ये बताना चाहूंगा कि ये 6 स्टेप है, आजकल सारे हॉस्पिटल्स में सब लोग इसको फॉलो कर रहे हैं, हमारे सारे टेक्नीशियन नर्सेज सब डॉक्टर सब इसको यूज कर रहे हैं। ये 6 स्टेप है, ये पाम टू पाम है, उसके बाद राइट पाम ओवर द डोर्सम है, लेफ्ट पाम ओवर नाइट डोर्सम है, उसके बाद फिर ये पाम टू पाम है, फिंगर है, उसके बाद बैक टू फिंगर अपोजिंग पाल्म एंड फिंगर इंटरफेस्ड है, उसके बाद फिर जो आपके ये थंब है थंब को रोल कर सकते हैं, उसके बाद सारी उंगलियां मिला के और आप पाम पे ऐसे ऐसे करके एटलीस्ट इट शुड बी 20 सेकेंड्स, 30 सेकेंड्स। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। ये हमारा डोफिंग, ये हमारा डोरिंग और डोफिंग सिस्टम था, आप इसके अकॉर्डिंग टू काम कर सकते हैं और सब लोग इस चीज़ का यूज़ करें कि हमें कैसे जो किट पहननी है, कैसे हमके हमको ये करना है, ये सब आप लोग कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच सर। थैंक यू मिस्टर आमिर खान। आई थिंक आपने भी डाला होगा पीपी, कितनी देर के लिए डाला आपने? जी मैंने पीपी डाला था, मेरे पास देखिए मैं आपको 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 बताता हूँ, मॉर्निंग में 5 o'clock मेरे पास कॉल आया था। आवाज नहीं आ रही आपकी, उसको पास रखिए। अब आ रही है आवाज सर? हाँ अभी आ रही। हाँ मेरे पास सर मॉर्निंग 5 o'clock मैं होम पे था, मेरे पास कॉल आई थी कि एक सस्पेक्टेड केस को करना है, तो उस टाइम पे जो लोग थे वो सारे लोग बिजी थे, मैं फौरन वहाँ से चला हूँ, मैंने वहाँ जाके सबसे पहले मैंने पीपी ही जिस तरह से मैंने बताया वो सब मैंने पहना है, और पीपी पहनने के बाद जब मैं अंदर गया तो मेरा ये एक्सपीरियंस है कि मैंने डायलिसिस तो शुरू कर दिया, बट क्योंकि वहाँ फिर वो 4 hours, 8 hours के लिए जो डायलिसिस होती है उसमें पहनने में, क्योंकि हमने इतना सारा पहन रखा है, जब हम सांस लेते हैं तो सांस लेने के बाद हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम मालूम होती है। मैंने भी ये ट्राई किया है, डाला है कि वन हैज टू बी वेरी केयरफुल, और कई जो बाहर के कंट्रीज है जो लंबा टाइम के लिए डालते हैं वो तो डायपर वगैरह लगा के रखते हैं, बिकॉज यू कांट गो फॉर लू, एक बार आप चले गए तो आप चले गए उसके बाद, और इसी तरह जब आप डालते हैं वाइजर वगैरह डालते हैं तो उसमें काफी पानी जमा हो जाता है, दिखाई देने में बड़ा कष्ट होता है, और बड़े लंबे टाइम के लिए जब डालते हैं यू गेट हेडेक। एनीवे वी विल कम टू दैट, एंड थैंक यू वेरी मच। We will, now I'll request Dr. Sanjay Maheshwari for giving the lab diagnosis briefly. Kab kare aur kaise kare? Yes, very good afternoon everybody sir. Doctor, thanks Dr. Sanjay Maheshwari Gangaram Hospital mein senior dialysis medical officer hai. Thank you, was nice to meet you sir. So Dr. Sanjay, just wanted to small interruption here. Some yes, people sir. Wanted to have the speak in English only, so it's a mixed kind of crowd. So okay. We are getting some requests. So try to keep bit of English also while you okay. talk. Okay. Thank you very much. Very good afternoon, Dr. Thanks to Dr. P.P. Verma sir, Dr. A.K. Bhalla sir, Dr. Manish Malik, and my colleague and rest of friends. Today's topic is lab diagnosis of COVID-19. Next slide, please. Now, diagnostic and testing. We generally we divided into 3 main groups, routine investigation, and second is gold standard, and third is radiological examination. And first, routine investigation consists of, first is pulse oximetry, may show low oxygen saturation. Saturation might be less than 90%. ABG may show acidosis or hypercarbia. Hypercarbia means is the high level of the carbon dioxide in the arterial blood gases. CBC may be decreased hemoglobin, leukopenia, lymphopenia, leukocytosis, or thrombocytopenia. Renal function test may have elevated serum creatinine and urea and hematuria. Liver function test may show elevated liver enzyme like SGOT, SGPT, and most common
or decreased albumin. Serum LDH increased level has been reported by 70-20% COVID-19 patient. Inflammatory markers like C-reactive protein and serum procalcitonin may be elevated, especially in children's. The 70-80% may be elevated serum procalcitonin and serum troponin may be elevated. Coagulation profile here may show elevated D-dimer and prolonged PT, APTT, and INR also. Next slide, please. And now blood and sputum culture. Collect blood and sputum specimen for all the patients to rule out other cause of LRTI. Specimens should be collected prior to starting and try to empirical anti-micro if possible. Now comes the gold standard, RT-PCR. This is the reverse transcription polymerase chain reaction. This is more widely used, very well accessed, several hospital and commercial labs. Biosafety guidelines to be followed during sample collection, transport, and processing. RT-PCR for four viral RNA, four genes, N, E, S, and RDRP, and per nucleocapsid, E for N, S for spike. And RDRP means RNA polymerase. Confirmatory test with the RNA polymerase and elevation confirmation test by nucleocapsid and gene. For the current limitation now, swabs, where to collect, and viral transport media, assay availability, and TET, turnaround time. False negative results may be the first sample contains insufficient amount of virus. Second, throat sample less is likely to yield a positive result as compared to nasal sample. Swab is likely to vary between patient and sample location. Source of sample, nasal, oral, bowel, and others. Next slide, please. This is some diagrammatic here. A swab is taken from the nose or the back of the throat, sent to laboratory. Second, RNA of SARS-CoV-2 purified and converted into RNA. This process is called the reverse transcriptase. And third, DNA binding enzyme, nucleotides, and primers, and fluorescent dyes. And how much fluorescent dye attached to the DNA, that is called the compi amplified. This shows the negative test and positive test. Next slide, please. This is a corona testing positivity rates, Journal of American Medical Association, JAMA, type of specimen and positive percentage. First, the bronchoalveolus large lavage fluid like BAL is contained 93%. Fibrobronchoscope brush biopsy, the 46%, sputum 72%, nasal swab 63%, pharyngeal swab 32%, feces 29%, blood 1%, and urine 0. Now the number one standard is the BAL bronchoalveolar lavage contain 93% positivity. And now the rapid diagnostic test. If the target, what is the rapid diagnostic test? If the target antigen is present in sufficient concentration, it will bind to a specific antibody, fixed to your paper strip, and enclosed in a plastic casing. The sensitivity of this test might vary from 30% to 80%. False negative tests result in most cases cheaper than RT-PCR and not found liable. Due to this reason, and rapid test is used in postponed and may be used for research. In our government of India, totally stopped doing rapid diagnostic tests in India because of poor quality control. And what the difference between the test, swab test, diagnostic test, and blood test? How long result take? Generally, swab test take at least 24 hours and might be long. Blood test in seconds. What is required? Swab from nose or throat and blood need required a blood sample. What happened next? Laboratory runs PCR test, solution added to test device. And how does it work? Look for coronavirus genetic material. And second, detect antibody created by body to fight virus. What does a positive result mean? Patient has the virus. And second, patient had the virus in past. Good. From here, we take the sample from oropharyngeal, back of the throat, and tonsil. This is the good, unsuitable side of mouth and tongue. Swab always should be taken for back of the throat or tonsillar area. This is the some diagnostic issue for like find a patient exposed to the SARS-CoV-2 virus. From 0 day, this is the patient began to RNA and antigen. This is the window period, onset of symptom like 5 days, 6 days. And
IgM became detectable on 7 days onward and persisted in the blood at least 21 days for 3 weeks. And 14 to 14 days, serum IgG production begins and Ig remains blood provides long-term immunity. Next slide, please. This is the chest X-ray. This is the radiological examination ordered in all patients with suspected pneumonia. Unilateral lung infiltrates are found 25% patient, and bilateral lung infiltrates are found 75% of patient. You see how lung affected in COVID-19 patient with pneumonia. All the, this is right lung, this arrow is showing lower zone infiltration. This is the left lung, this was the mid zone and lower zone infiltration. Next slide, please. This is the CT chest. To perform CT imaging in patient with screening suspect COVID-19 who are seriously ill, if chest X-ray is uncertain or normal, abnormal CT, chest CT finding have been reported up to 97% of hospitalized patients. The typical features were showing a CT chest, multiple bilateral, lobular, and subsegmental areas, ground glass opacity, or consolidation, might have pleural and pedicular effusion. See the CT scan, I photo I added there. How lung the ground glass opacity is lower zone of left lung. Next, please. This is the covert fatigue, the already described Dr. I think we can. Yes, sir. We perform, sir. Next slide, please. Antibody do not work against coronavirus. Next slide, please. Thank you, sir. Stay home, stay alive, sir. Thank you very much, all of you. Thank you very much, Dr. Maheshwari. I think you have elaborated and precisely said, as on today, the test for diagnosis is RT-PCR. And that too, yes, if sir. You take from nasal smear, which is the recommended one, the yield is 65 to 70% only. Right? So you can, even the positive cases, you can miss in 1/3 of the patient. Is that right? Yes, sir. All right. I think now we will go to Mr. P.K. Jain. He is a senior dialysis technician from Dharamshala Narayan Super Speciality Hospital. He is talking on safety of healthcare workers and patients during hemodialysis pandemic. Mr. P.K. Jain. Thank you, sir. Thank you. Next slide, please. What are the universal precautions? I am actually stress on the universal precaution during the dialysis. What are the universal precautions? Universal precautions are control guidelines designed to protect workers from exposure to disease spread by blood and other body fluids. Next slide, please. This is a slide which will show the staff should not touch the body and body fluids and blood with the skin. So when the patient, if staff should not touch anything from the hand, he should wear the gloves, whatever he is collecting, suppose a blood tubing set, AV fistula needle hai, ya jo bhi cheeze hai, wo sab usko collect kare. कलेक्ट करके उसको डिस्पोजेबल बैग में जो है जो कि डस्टबिन के अंदर लगा हुआ उसको डाले नीडल काट के और उसके बाद उसको प्रोटेक्ट करने के लिए अपने ग्लव्स रिमूव करें एंड देन ही विल वॉश हिज हैंड. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. यूनिवर्सल प्रिकॉशंस इज द अप्लाइड यूनिवर्सली इन केयरिंग फॉर ऑल पेशेंट. नंबर वन, हैंड वॉशिंग, डिकॉन्टेमिनेशन ऑफ इक्विपमेंट एंड डिवाइसेज ड्यूरिंग डायलिसिस, यूज एंड डिस्पोजल ऑफ नीडल्स एंड शार्प safely, no recapping of the needles. As I have seen in so many centers, if the staff will recap the needle, they will get injured themselves. Wearing protective items, prompt cleaning of blood and body fluid spills, system for safe collection of waste and disposal of them. Next slide, please. Definition of standard precautions, previously known as various names, including universal precautions, standard precautions are designed to reduce the risk of transmission of blood-borne and other pathogens from both recognized and unrecognized source to a susceptible host. They are the basic level of infection control precautions.
Hospital infection is the result of a combination of factors, microbial source plus transmission plus suspectable host is equal to infection. यदि एक patient infected है और उससे दूसरे patient में infection जा रहा है तो उसके लिए बीच में जो patient infection है उससे दूसरे patient में जाने के लिए आप जब कहीं touch करोगे फिर दूसरी जगह surface को touch करोगे तभी ये possible है, otherwise तो ये possible नहीं है. We do not know who is infected. In dialysis unit, we do not know whether a person is COVID-19 infected or not. We are doing dialysis, but we do not know who is infected. Next slide, please. Hand washing is the most important method of disease prevention. This is a basic thing for the healthcare workers. A person who is working in dialysis, he should wash his hand. Bacteria and bacteria can be spread via dirty hands and they are too small to see with the human eye. You must wash your hand properly in order to remove them. जितना भी डायलिसिस का स्टाफ है उन सबको हमें हाथ अच्छी तरह से धोने चाहिए. हाथ धोने के बाद प्रॉपरली उनको हैंड रब से सैनिटाइज करना चाहिए. उसी के बाद हमें पेशेंट को टच करना चाहिए आफ्टर पुटिंग द ग्लव्स. सेकेंड स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. Use your mask, cap and eyewear will certainly protect us from spills of blood and body fluids. Don't underestimate the importance of use of cap and mask. It equally protect our patients. यदि हम cap और mask डालते हैं तो उससे जो patient हमारे साथ में contact में है, when you are connecting, suppose you are putting a fistula needle, so just you are on the patient hand and his mouth is hardly 1 feet away from you. So you have to put mask and cap. That is compulsory for the dialysis unit staff. So jitna bhi dialysis unit mein staff kaam karta hai, usko gloves zarur dalne chahiye, mask zarur pehna chahiye aur cap zarur lagani chahiye. Universal precaution recommend the use of PPE, gloves, aprons, gowns, protective eyewear, face shield and mask. ये सारी चीजें डायलिसिस यूनिट में कंपलसरी हैं. जो भी वर्कर, जो टेक्निकल ऑफिसर्स हैं, नर्सिंग ऑफिसर्स हैं हु आर वर्किंग इन डायलिसिस यूनिट, उन सबको ये चीजें डालनी बहुत जरूरी हैं. क्योंकि हमें नहीं पता आफ्टर, मतलब हम लोगों ने जितने टेस्ट हैं वो भी करा लिए. मान लिया जब हमारे पास कोई डायलिसिस में पेशेंट आता है तो हम उसके टेस्ट कराते हैं कि भी SCV HBV पॉजिटिव तो नहीं है, टेस्ट में वो निगेटिव आया, बट ही मे बी इन इनक्यूबेशन पीरियड. तो उसके लिए हमें प्रोटेक्शन अपने आप को करना पड़ेगा और पेशेंट को भी प्रोटेक्शन मिलेगा अगर हम प्रॉपरली जो है PPE को यूज करते हैं. तो उसके लिए हमें गाउन डालना है, ग्लव्स डालने हैं, प्रोटेक्टिव आईवीआर पहनने हैं, फेस शील्ड पहननी है और मास्क जरूर लगा के रखना है. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. पेशेंट प्रिकॉशंस, थोरो स्क्रीनिंग एट द एंट्रेंस बाय नर्सिंग ऑफिसर. इन केस ऑफ एनी डाउट आस्क द पेशेंट टू वेट इन वेटिंग एरिया एंड इन्फॉर्म द रेजिडेंट डॉक्टर्स. In our dialysis unit, our consultant Dr. Suman Lata, Dr. Yasir Rizvi and Dr. Tarun Kosik has made a team after this COVID-19 detected, that any patient will come for dialysis, he will be screened at the entrance of the dialysis unit. So that we have made a screening area, we have converted a room for the screening room. There will be a staff nurse who is sitting there and all the patients who are coming for dialysis, she will check all patient temperature and ask the patient history. If any doubt she will feel, then she will inform the resident doctor. He will come check the patient and then again he will consult with the consultant doctors and then according to that patient will be dialyzed. Agar patient ko temperature hai, patient ko khasi hai, patient ko dry cough hai, तो उस पेशेंट को हम कहते हैं कि नहीं आप वेट करेंगे एंड वी विल टेक यू इन द आइसोलेशन एरिया. यदि पेशेंट को ये सब नहीं है तो हम उस पेशेंट को कहेंगे कि वो मास्क लगाए और अंदर डायलिसिस यूनिट में हम उसको लेते हैं. हमारे जितने भी पेशेंट हैं हमने उन सबको बोला है कि मास्क लगा के रखना है. जितने भी पेशेंट डायलिसिस के लिए हमारे पास आ रहे हैं, वन पेशेंट टू बी वेल्ड इन एट ए टाइम, पेशेंट मस्ट वियर ए मास्क एंड एम्बुलेटरी पेशेंट मस्ट वॉश देयर हैंड. We have provided in each room of the dialysis a wash soap solution so that every patient can wash their hand on the wash basin. And then after that, patient will lie down on the bed and he will be given hand rub so that he will sanitize their hand. Next slide, please. Dialysis staff precautions.
all nursing officer or technical officer who is in main dialysis hall for duration of the duty and in a screening area must take universal precautions and wear personal protective equipment. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया पूरे डायलिसिस यूनिट में जो भी स्टाफ है जो ड्यूटी कर रहा है जितने आवर्स की भी उनकी ड्यूटी है उसमें उस स्टाफ को डायलिसिस स्क्रब करना है, कैप पहन के रखनी है, सूच कवर पहन के रखना है, ग्लाउज पहनने हैं डिस्पोजेबल व्हेनेवर टचिंग सरफेस और पेशेंट, और स्टाइल ग्लाउज तब डालने हैं जब वो पेशेंट को कनेक्ट कर रहा है और डिसकनेक्ट कर रहा है. सपोज एक पेशेंट है जिसको सेंट्रल लाइन है, परमा कैथ है, डीएलजेसी है, तो उस टाइम में जब वो पेशेंट को कनेक्ट करेगा देन जो नॉर्मल ग्लाउज डाला हुआ है उसी के ऊपर स्टाइल ग्लाउज डाल के देन ही कैन कनेक्ट द पेशेंट. गॉगल्स और फेस शील्ड और क्लीन गॉगल्स एंड विद सोप एंड वाटर एंड स्टेलियम वी हैव प्रोवाइडेड द ओएचपी सीट टू ऑल स्टाफ सो दैट दे कैन पुट ए न्यू सीट ऑन दैट ग्रीन गाउन. वी हैव प्रोवाइडेड फ्रॉम द डिपार्टमेंट फ्रॉम द हॉस्पिटल साइड ग्रीन गाउन N95 mask provided to all the staff to use it. Next slide, please. All hand hygiene to be done frequently, clean with soap, water, or use sanitizer. When the patient will be connected, at that time he will remove the gloves, wash their hand with the water and soap, and use the sanitizer. All the staff has been instructed by the senior nurse or educational nurse or by me. So that all staff should carry out all these things. Social distancing among dialysis team members, at least 1 meter. Remember talking loudly, forcefully, or laughing each can to aerosol generating procedure. Patient to be instructed not to take food during dialysis. It is at the time of COVID-19, we have asked all the patient, please do not take any food during the dialysis. Previously they are taking food, but at present we have asked all the patient, please do not eat anything in the dialysis unit. We have provided the yellow bin next to the patient bed so that every patient whatever is using there, he can throw on that. Frequency of cleaning after every shift, we clean all the jitna bhi uska dustbins hai un sab ko hum clean karate hain, aur disposable gloves dal ke jo bhi sweeper aur jo hamara gd hai wo unko sabko puri ko clean karta hai aur uske baad wo gloves utar ke aur hand ko wash karta hai thoroughly. Next slide please. Dialysis unit is the main function of the hemodialysis machine. After each shift of the dialysis machine should be hot disinfected with citrosyl or citric acid, or surface to be cleaned with 1% sodium hypochlorite, which we will make 800 ml RO water, 200 ml sodium hypochlorite. We will make it like this 1% hypochlorite. Mopping with dry clothes. Hemodialysis machine front skin to be cleaned with alcohol based sanitizer. Surface cleaning, all surface to be cleaned with 1% sodium hypochlorite. Counter, table, door handles, landline phone, light switch, weight measuring machine, side handles, bars, even the patient waiting area also clean. Patient waiting area, bench, door handles, all will be cleaned with 1% sodium hypochlorite. Beds will be cleaned with 1% sodium hypochlorite. And all the bins will be clear after each shift. And the floor will be mopped with 1% sodium hypochlorite. Next slide, please. During dialysis, जो main hall हमारा है जिसमें हम dialysis करते हैं उसमें हमने staff को सबको बताया हुआ कि वो dialysis scrub करे, उसके बाद वो जो उसकी uniform है उसमें scrub करके gloves डाले, cap डाले, mask N95, hospital has provided, our hospital has provided all the staff with N95 mask. उसके बाद वो गॉगल्स डाले. वी हैव प्रोवाइडेड ग्रीन कॉटन गाउन, इवन दिस डिस्पोजेबल गाउन वी हैव प्रोवाइडेड आल्सो. सूज कवर्स डाले, और जो स्क्रीनिंग एरिया में ऑफिसर बैठा है, चाहे टेक्निकल ऑफिसर है या नर्सिंग ऑफिसर है, उसको भी सेम फैसिलिटी सारी की सारी दी हुई है सो दैट ही शुड नॉट बी डायरेक्टली इन कॉन्टेक्ट विद द पेशेंट. और अगर कोई पेशेंट जिसको हम सस्पेक्ट कर रहे हैं, बिकॉज हमारे यहाँ काफी सारे पेशेंट ऐसे आ रहे हैं जिनको हम सस्पेक्ट करते हैं, उनके लिए हमने एक फैसिलिटी अलग से जनरेट की हुई है सेकंड फ्लोर पे, नॉट इन द डायलिसिस यूनिट एरिया. वी हैव मेड ए आइसोलेशन रूम इन द सेकंड फ्लोर ऑफ द हॉस्पिटल वेयर वी डायलाइज ए सस्पेक्टेड पेशेंट हु इज हैविंग हु सस्पेक्ट वी सस्पेक्ट के इसको COVID-95 हो सकता है. तो उसके लिए हमने अलग से वहाँ पे फैसिलिटी जनरेट की है. हम वहाँ पे परमानेंट एक हीमोडायलिसिस मशीन वहाँ पे रखी हुई है,
और जब भी डायलिसिस होती है तो एक वाटर टैंक हम लेके जाते हैं वहां पे ऐसा स्टेनलेस स्टील का, और उससे हम डायलिसिस करते हैं। लेकिन जो आदमी, जो स्टाफ, चाहे नर्सिंग स्टाफ जा रहा है या टेक्निकल स्टाफ जो वहां पे जा रहा है, वो एक जो कोविड 95 का सूट है जो कि फ्लूड फ्री है, जिसमें कि फ्लूड क्रॉस नहीं हो सकता, उस ऑल कवर सूट को पहन के तब वहां पे, जैसे कि मिस्टर अहमद ने अभी बताया कि उसको पहन के तब वहां डायलिसिस करता है। We have asked from our staff also, they are also feeling कि जब हम 4 से 5 घंटे उस सूट को डालते हैं तो 2 से 2.5 घंटे बाद हमें सफोकेशन फील होने शुरू हो जाती है उसमें। Next slide please. Thanks. Thank you very much, Mr. Jain. I think we will take questions very nicely. You have mentioned that all the staff has to wear cap, mask, gown, shoe covers. And if you are going in the isolation room, you have to wear the special PPE equipment. We come to the last speaker. If a person gets exposed, dialysis technician gets exposed to COVID-19 patient, what should I do? I think the answer will be given by Mr. Sanjeev Anand. Hello, good afternoon, everyone. Hello, are you hearing me? Hello. Yeah, clear. My topic is what to do if exposed to COVID-19 cases. Next slide. First of all, do not panic. Be alert and do not panic. Next slide. Universal precautions for all. First of all, I would like to say that we should presume all the patient as they are positive. Either HBsCg, HCV or HIV, but now it is COVID-19 positive, in order to avoid carelessness during procedures and to avoid spreading of infection from one patient to another or from patient to us also. So we have to use universal precautions for all by wearing mask, gloves, cap, gown, shoe cover and hand hygiene is a most important aspect. Next slide. Assess exposure. If somebody is exposed to a COVID-19 positive patient, then we have to assess all the exposures. We have to take assessment for all those things. Number one, COVID-19 positive, whether the patient is COVID-19 positive or not. If the patient is COVID-19, where the technician or staff should wear PPE. If the staff has wear PPE, then nothing to worry. What is the distance from the patient and the technician or any staff? Is it the safe distance what is the procedure he is doing? The technician is inserting a needle or doing dialysis or assisting the doctor for intubation. And last, aerosol, as Dr. Verma has explained you, the size, droplet size less than 5 micrometers is called aerosol. But agar suppose patient jo hai during the time of procedure, अगर उसने मास्क नहीं पहना है, वो हमें एक्सेस करना है कि वो उस टाइम उसने मास्क पहने कि नहीं, उस टाइम उसको स्नीजिंग या कफिंग तो नहीं हो रही थी, तो सो ड्रॉपलेट्स जो भी पड़ेंगे तो दिस डिजीज स्प्रेड थ्रू ड्रॉपलेट्स एंड पर्सन टू पर्सन टचिंग और एक्सपोजर। सो अगर ड्रॉपलेट्स कहीं पड़े हैं तो हमने सेफ्टी प्रोसीजर्स लिए हैं कि नहीं? जो स्टाफ ने है मास्क पहना था, N95 या ग्लव्स पहने थे, या जो भी यूनिवर्सल प्रिकॉशन ली थी कि नहीं, तो उसको देख रही, उसको हमें सब कुछ एसेस करना पड़ेगा। नेक्स्ट स्लाइड। डायलिसिस पर्सन, इफ ए पॉजिटिव पर्सन डायलाइज इन डायलिसिस यूनिट, सो वी हैव टू सी दैट वेदर द पीपी इज वेयर्ड बाय द पर्सन हु इज डायलाइजिंग द दैट पर्सन, दैट गाय हु इज सफरिंग फ्रॉम COVID-19 पॉजिटिव। इफ पीपी इज वेयर्ड बाय दोस गाय और टेक्नीशियन, देन नथिंग टू वरी। और if non pp, then he has to be quarantined for 14 days, all the staff in the dialysis unit, whether it is doctor, nurse or technician, houseboy and safai karmchari, they have to be quarantined for 14 days. After on the 14th day, they have to be tested against COVID-19. If test reports is negative, then they can join the duty. Next slide please. For dialysis department, if any positive patient get dialyzed in your dialysis department, your department has to be closed for at least 24 hours. For the meantime, you have to fumigate your dialysis department with EcoShield, which contains 11% of hydrogen peroxide and 0.01% of silver nitrate solution. Or you can also sanitize with 1% sodium hypochlorite solution.
You can clean the surface area with 1% sodium hypochlorite solution. The department can be reopened after 24 hours. Next slide, please. How to dialyze the COVID-19 patient? First of all, there should be a separate unit in the dialysis unit. Or if there is no separate unit, you can take a positive unit or isolated area and dialyze that patient. After dialyzing that patient, you can again fumigate your dialysis unit, that area, and close for 24 hours. Or you can also sanitize that. And if there is no separate ward, in some dialysis unit, there is only very less amount of space. So you can use the corner bed. You can dialyze the patient the last shift. And there is a 6 feet difference from one bed to another bed. And dedicated staff should be there wearing PPE level 3. Next slide. How to prevent exposure? When you are in dialysis department, you are very exposed to all those patients, because patient हमारे पास regularly आते रहते हैं. हम सारे technicians और doctors, staff, nurses, ये लोग हैं. We are very exposed to them. So we have to, first of all, we have to screen all those patients. In the starting of a dialysis unit, we have DMOs, one DMO and one senior staff sitting over there. They will take the history of the patient, their travel history, if there are any symptoms of COVID-19, like fever, joint pain, dry cough, breathing difficulty. They will notice that. If there is some problem, if there is some symptoms of COVID-19, we will dialyze that patient in a separate ward, in an isolated ward. We'll separate ward, and thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. The last but not least, I will thank you all the front line warriors and all technicians, doctors and staff nurses and Safai Karamchari worldwide also. Thank you for all of us. Mr. Anand, thank you very much. You have given in a very small, concise way what fear you have if you encounter the patient who was COVID positive. I think everybody has stressed that due precaution should be taken at the cost of repetition also. Everybody has stressed on universal precautions. Taking due precautions for patient also have to take precautions, wear mask, and the doctor or the staff also. Now, even if these precautions are taken, what is the risk of acquiring, or what is the risk stratification? I'll request Dr. Manish Malik to take last 5 minutes and to tell us what will be the risk to the staff or doctor if exposed to such patient, before we come to question and answers. Good afternoon, Dr. Verma sir, Dr. Bhalla sir. First of all, I think we should compliment the organizers, because there are 200 plus people attending this session. Secondly, since I'm the last moderator speaking, probably I should thank all the speakers also, Mr. Sharma, Mr. Khan, Dr. Sanjay, Mr. Jain, and Mr. Sanjeev. They have spoken from the heart and from their practice. So this was more of a practical orientation and topic rather than theoretical. So this has been a wonderful initiative for dialysis technicians. My first slide shows you the love has not lost between COVID-19 and nephrology. The reason being, in a very small print downstairs, that the most important group of people who are at risk for COVID belong to nephrology. They are either organ transplant patients or CKD undergoing dialysis. So we as nephrologists and our colleagues of dialysis technologists will bear the brunt of the disease in a much, much bigger manner. Next slide. I was asked to cover two topics. One was acute kidney injury and the other was stratification. I'll try to cover each in two and a half minutes so that we don't overrun the time. Next slide, please. The incidence of AKI was in the first study from Wuhan said to be 0%. But today, the incidence is as high as 50%. The need for RRT is 37%. Next, please. The mortality in those requiring RRT is 80%, as you can see. Next. The risk factor, age is the strongest risk factor for AKI, for need of RRT, and for mortality. And people in the age group of more than 65 years are prone to AKI. Next slide. The various options for RRT, which we all are aware of, whether it is CRRT or SLED or intermittent hemodialysis, are available in the ICU. And it is
to be chosen by the treating team of what modality is required is to be used, and the standard indication for choosing a modality apply. Next slide. But what is the ideal RRT modality? Here, some COVID-19 specific issues come in. The most important is of resource availability. That is the availability of machines and personnel. In India, we still have not borne the actual brunt of the disease. But in places like New York, they are not just falling short of ventilators. They are also falling short of dialysis machine and personnel to dialysis. Second is the issue of anticoagulation, where SLED is better because you're over in a few hours as compared to CRRT, which is over 24 hours. So the circuit clotting is seen by our technicians very much. The third issue is toxin removal. Most of these patients are hypercatabolic patients. So if their vitals are stable, then intermittent hemodialysis is definitely better than SLED, which is definitely better than CRRT. Another point that was talked about by Mr. Satinder Sharma initially was the issue of cytokine removal. Here, CVVH is definitely better than SLED, but the role of cytokine filters, whether cytosorb or Oxiris, is still doubtful. But as per guidelines, a center-specific, patient-specific approach has to be taken. Next. The most important thing with the coronavirus or COVID-19 is that all things are coming back. If you have seen the news, Yamuna is blue, Ganga is blue, you can see the mountains now. Similarly, in nephrology and medicine, acute PD is coming back, which Dr. Bhalla and myself were discussing just a few days ago, that we should arrange for material for acute PD and put patients on acute PD. Most of the current generation has not seen what acute PD is. The advantage of acute PD are that it is a CRRT. It is a continuous renal replacement therapy. It requires limited resources. Generally, a machine is not required. Anticoagulation is not required. Vascular access is not required. And it is a low-cost therapy. And if you apply a cycler, then you do not need to touch the patient for the next 24 to 48 hours or even longer, as long as the acute PD is going on. So it's a full circle. All things are coming back. Next. The other topic which I was supposed to cover was stratification. As stratification, next slide please, is for two things. One is for PPE and the other is for the risk stratification. Most of these topics have been covered. So I'll just kind of summarize what has been said in the previous slides. Next. As you can see on the left-hand side, is a PPE which we have been using for ages. PPE is nothing new. A personal protective equipment is to be used any which ways, whether you have COVID-19 or not, but it all depends on the risk. So on the left-hand side is a minimal PPE with goggles, with a three-layer mask, with an isolation gown level 1. On the right-hand side is a complete PPE, which the doffing and donning was described by Mr. Khan, which shows a head cover, a face shield, N5 respirator, isolation gown, disposable gloves, and shoe covers, not shown here. Next slide. But how do you choose the PPE? So if you divide the exposure of a healthcare worker, it could be the green zone, the yellow zone, or the red zone. The green zone is where a patient is not suspected to be COVID-19. In such a scenario, for a routine exposure, a mask is enough. If you're doing a procedure, then gloves, gown, and cap is good enough. On the other side is the red zone, where it is a COVID-19 suspected or positive patient with aerosol generation. In aerosol generation, for example, in the ICU, you're doing suction, you are about to intubate a patient, then a level 3 PPE is required. In the intermediate area is the PPE who's suspected or positive for COVID-19, but aerosol generation is not expected. You have to ensure, first of all, in the topmost box it is written that if you are going to go within 3 feet of the patient, then the patient also has to wear a surgical mask. That is mandatory. And the PPE required, again, is standard with eye protection, face shield, surgical or ear loop mask. So in this intermediate category, a three-layer mask may also suffice with gown and gloves. The reason of not mentioning N95 masks for all categories is resource utilization.
as you may be aware, that N95 masks are running out of supply. And it is for the first time in US that they have started recycling and reusing N95 masks, which they could never dream of. Next slide. The next stratification is for the exposure. Whenever a healthcare worker comes across a patient, the exposure has to be defined into high risk, medium risk, and low risk, because it is only on the basis of the exposure that you can further take action plan. So a high risk exposure is a healthcare worker who is in the same room as the patient with an aerosol generating procedure without any protection for the eyes, nose, or mouth. Such a healthcare worker needs to go for a 14-day work isolation with daily symptom monitoring. In the lowest bar is the low risk exposure, in which the healthcare worker was using either appropriate PPE during the patient care, which is what Mr. Sanjeev was saying, that if you are using a PPE and the patient turns out to be COVID-19, there's nothing to worry about. Or healthcare workers who had no protection, but only were briefly present in a room in which the patient was there and there was no aerosol exposure, no procedure was done, and the healthcare worker was 6 feet away from the patient, then such a healthcare worker does not need to go into isolation unless symptomatic. In the middle is the medium risk workers. These are workers who were either present in a room where aerosols were generated, but without gown or gloves, which means they were wearing a mask but not wearing a gown or gloves. Then if these healthcare workers were close to a patient and the patient was not wearing a mask, and secondly, if they came into direct secretions from a case without appropriate hand hygiene, this is again called the medium risk exposure, in which again a 14-day work exclusion and daily symptom monitoring is required. So I would again emphasize Mr. Sanjeev Anand's point that sending away everybody for 14 days or closing a unit for 14 days is not the answer. One has to be very objective about it. Next. And next slide again. I would like to thank all the dialysis technologists, and I would like to emphasize what Mr. Satendra Sharma said, that dialysis technologists are probably the healthcare workers who are maximally exposed to a patient. The reason being that you are with the patient for 5 hours, and the problem is that patient is going home after dialysis, again coming the next day. The hospitalized patient is in a safe environment, but this is a patient who goes home and brings a new infection every day, and you cannot check for COVID every time. You may do it once a week or once in 15 days. So you never know when a patient may actually expose you. Thank you so much for patient hearing. Thank you. I think, thank you, Manish, for very clear ideas what you have given about risk stratification. Dr. Bhalla and Dr. Manish, I'll request you to take on the questions from the audience. And before I start, there are some questions from Mr. Satinder. People want to ask, आप हाइपोक्लोराइट कैसे बनाते हैं 1%? लोगों ने पूछा है, एक 1% हाइपोक्लोराइट इन योर डिपार्टमेंट? सर, 800 ml हम आरओ वाटर, 980 ml. हेलो, हाँ बताइए. हेलो सर, वी कैन हियर सर, कीप स्पीक, वी कैन हियर, आर यू हियरिंग मी? यस यस, या या, प्लीज गो ऑन. 980 ml. हाँ सर, 980 ml हम आरओ वाटर लेंगे, 980 ml आरओ वाटर एंड 20 ml उसमें जो हाइपोक्लोराइट डिजोल्व करेंगे, दैट विल बी द 1%. हाइपोक्लोराइट का पाउडर आ रहा है आपके पास? नहीं सर, पाउडर नहीं सर, हमारे पास पाउडर नहीं है, लिक्विड आता है, लिक्विड है. तो आपको 1% बनाना है, और 1% बनाने के बाद जो भी आपको मशीनें हैं या राइट सर, क्लीन करना है जी. डॉक्टर भल्ला, हाँ जी, डॉक्टर भल्ला, एक सवाल आ रहा है, कई लोग पूछते हैं कि क्या हर डायलिसिस पेशेंट का हमें कोविड टेस्ट कराना चाहिए? नहीं सर, कुछ सेंटर्स ऐसे हैं जो हर पेशेंट का कोविड टेस्ट करा रहे हैं, उसमें कितनी सच्चाई है, क्या खराब? जो जहाँ तक तो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की और इंडियन सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी की गाइडलाइन है,
उसमें तो क्लियरली लिखा हुआ है कि इवन ICMR गाइडलाइंस भी कि हर पेशेंट का टेस्ट नहीं करना है। अब उस टेस्ट किसका करना है, इसको सिम्टम्स हैं, फीवर है, सोर थ्रोट है, खांसी है, ब्रेथलेसनेस है जो कि आपकी फ्लूड ओवरलोड से नहीं एक्सप्लेन होती है, वो ठीक है, या कोई ट्रैवल हिस्ट्री है, कॉन्टैक्ट ऑफ पेशेंट है। अब जहां रही बात, आपने उसके साथ ये भी है, अल्टीमेटली हर सेंटर अपनी पॉलिसी डिफाइन कर सकता है। पहले मैं अपने डंडाराम की पॉलिसी बताता हूँ। हमारा एक लार्ज सेंटर है, वी आर डूइंग अबाउट 4000 डायलिसिस, मोर देन 4000 पर मंथ, 250 पेशेंट हमारे मेंटेनेंस डायलिसिस पे हैं। हमने एक पॉलिसी बनाई है कि हम वन टाइम टेस्ट सबका करेंगे हर पेशेंट का, जो कि हम ऑलरेडी स्टार्ट किया हुआ है लास्ट ऑलमोस्ट 4 दिन से, और 50% पेशेंट के ऑलरेडी टेस्ट हो चुके हैं। फॉर्चुनेटली अभी तक एक भी पॉजिटिव नहीं आया है, ये हम नेक्स्ट अगले 3-4 दिनों में कंप्लीट कर लेंगे। हमारी पॉलिसी है कि एवरी वन मंथ वी विल डू दिस COVID-19 टेस्ट इन अवर पेशेंट्स इन मेंटेनेंस डायलिसिस, दैट इज वन मंथ। दिस वन मंथ पीरियड हमने इसलिए रखा है कि इंक्यूबेशन पीरियड जैसे कि 8 दिन से 14 दिन होता है, अब हम 15 दिन बाद तो रिपीट कर नहीं सकते क्योंकि कॉस्टली टेस्ट है। हमने इसको सब्सिडाइज किया है अपने पेशेंट्स के लिए, 3600 रुपए में कर रहे हैं, जो कि 4500 रुपए का टेस्ट है। ये हमारी अपनी हमने पॉलिसी बनाई है, ये जरूरी नहीं है कि मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि सबको फॉलो करना चाहिए। नहीं, इससे अगर एक बार के लिए टेस्ट किया उससे कितना फायदा होगा? अभी तक तो लग रहा है कि अच्छी बात है, मैं कह रहा हूँ कोई पॉजिटिव ना आए तो अच्छा, अगर ये इंफ्रेंस निकलता है कि 250 में टेस्ट करने में एक भी पॉजिटिव नहीं आया, तो मे बी जो गाइडलाइन बनाई है वो गाइडलाइन ठीक है कि अनलेस एंड अनटिल सस्पेक्टेड केस हो तो रूटीन टेस्टिंग ना करें। अब हम जैसे हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी का टेस्ट है, वो आज भी चल रहा है, जो जब से शुरू हुआ पिछले 30 साल से वो आज भी वैसे ही चल रहा है, हमारे यूनिट की स्क्रीनिंग वैसे ही हो रही है। अब ये इसमें क्या है कि कंटेजियस, हाईली कंटेजियस बीमारी है, रिस्क ज्यादा है, मोर्टेलिटी भी है, हेल्थ केयर वर्कर्स को भी रिस्क है, लाइफ का रिस्क है, तो मे बी ये वन टाइम टेस्ट जो हमने सोचा है करने के लिए। और उसके बाद ये भी मैं बता दूं, ये पैसे की बात नहीं है, कई टेस्ट सेंटर है, मेट्रो तो छोड़ दो, तो ये टेस्ट की फैसिलिटी ही नहीं है, छोटे सेंटर में चले जाओ तो फैसिलिटीज ही नहीं है। दिल्ली में भी बहुत कम सेंटर होंगे वो जो इस तरह की पॉलिसी को अफोर्ड कर पाएंगे। तो जैसे आपने बताया कि रिकमेंडेशन वाइज इट इज नॉट रिक्वायर्ड दैट एवरी पेशेंट शुड बी टेस्टेड, इट इज नॉट रिक्वायर्ड, ओनली इफ यू सस्पेक्ट ओनली देन द पेशेंट शुड बी टेस्टेड फॉर कोविड। एक दूसरा सवाल आपसे पूछ रहा हूं जो कुछ लोगों ने पूछा है, आपकी क्या पॉलिसी है कि क्या हेल्थ केयर वर्कर्स जिनको रिस्क है कोविड होने का, ऑब्वियसली ज्यादातर पेशेंट एसिम्प्टोमेटिक है, और जहां तक कि हम कहते हैं लोगों को 80-90% फीवर होता है, 98% फीवर, डायलिसिस पॉपुलेशन में शायद फीवर 50-60% को होता है, वो पता नहीं चलता, तो कैसे शक करेंगे कि पेशेंट को फीवर है ही नहीं और पेशेंट सांस फुला के आया हुआ है जो फेलियर में भी है, तो आपकी क्या पॉलिसी रहेगी? पहले अभी आपने देखा होगा दिल्ली में पिछले एसिम्प्टोमेटिक केसेस 80% केसेस एसिम्प्टोमेटिक आए लास्ट वीक, तो ये एक बहुत बड़ा इशू है कि कोई भी सिम्टम होना जरूरी नहीं है। अब ये लॉजिक जो है, ये लॉजिक हमें इसको सपोर्ट करता है कि जब हम मास स्क्रीनिंग कर रहे हैं, US वाले कह रहे हैं कि डू मोर टेस्टिंग, ये कोरिया वाले कह रहे हैं डू मोर टेस्टिंग, वो कंट्रीज की पॉलिसी है। डायलिसिस पॉपुलेशन एक वल्नरेबल पॉपुलेशन है, हाईली ससेप्टिबल पॉपुलेशन है, जैसे डॉक्टर मनीष ने बताया कि वो इतनी फ्रीक्वेंटली हफ्ते में 2-3 बार आ रहे हैं, बाहर घूम के आ रहे हैं, बाहर कॉन्टेक्ट से आ रहे हैं, डायलिसिस रूम में उनका एक्सपोजर दूसरे पेशेंट से हो रहा है, अगर गाड़ी में आते हैं तो ड्राइवर के साथ भी हो रहा है, सब्जी लेने जाते हैं तो सब्जी वाले से भी हो रहा है। तो मेरे हिसाब से जो हमने पॉलिसी अपनाई है, मैं उसको जस्टिफाई करता हूँ कि वंस इन ए मंथ स्क्रीनिंग करनी चाहिए जब तक ये पेंडेमिक चल रहा है। डॉक्टर मनीष मलिक, आपसे सवाल, अब कुछ सब लोग सवाल पूछते हैं कि डायलिसिस के वर्कर्स आर वेरी ससेप्टेबल पीपल, लॉजिकली आपने भी वही कहा कि हफ्ते में 3 बार
पेशेंट आ रहे हैं, कौन सा पेशेंट सिम्टोमेटिक है पता के नहीं है, क्या इन सबको हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन खानी चाहिए, प्रोफेलेक्सिस क्या इनको लेना चाहिए, आपकी राय क्या? डायलिसिस आ रहे हैं जितने लोग बैठे हैं, क्या कोई वीकली प्रोफेलेक्सिस ले रहे हैं? आमिर खान, सतिंदर जी, जैन साहब, हम बता रहे हैं, हमारे डॉक्टर सब ले रहे हैं, इनसे पूछता हूँ, आप तो फाइनल आंसर दोगे। हमारे यहाँ सर ले रहे हैं, अमर खान बोल रहा हूँ। मेरा मानना है कि उस प्रोफिलैक्सिस से ज्यादा आवश्यकता है उन प्रिकॉशंस की जो डिस्कस की गई अभी। आप हफ्ते में दो गोलियां इकट्ठी खाते रहे, उसमें नुकसान नहीं है, प्रोवाइडेड आपको कार्डिक डिजीज नहीं है, प्रोवाइडेड हम में से जो थोड़े से सीनियर वाले टेक्नीशियन है वो कोई स्पेसिफिक दवाइयां ना खा रहे हो जो हार्ट को तंग करती हैं, दवाई भी हार्ट को तंग कर सकती है, बट उससे ज्यादा अनिवार्य है वो प्रिकॉशन जो हम सब लोग कहते हैं लेने के लिए, कैप, फेस शील्ड, गाउन, शू कवर, मास्क, हैंड हाइजीन। तो अगर इन प्रिकॉशन को हम अच्छे से ले लेंगे तो हमारा रिस्क स्ट्रेटिफिकेशन में सर बड़े ईजी हो जाते हैं। तो ना तो मैं किसी को मना करूंगा खाने के लिए जो खा रहा है, बट इतना जरूरी है कि आप अपने नेफ्रोलॉजिस्ट से ऑफ हैंड पूछ लें कि डॉक्टर साहब मैं ये दवाइयां खाता हूं, क्या मैं ऐसी कोई खाऊं या ना खाऊं, तो बेटर आइडिया रहेगा सर, मेरा मानना है। ओके, डॉक्टर भल्ला विल सर्टेनली रिकमेंड। डॉक्टर भल्ला, मैं यही कहना चाहूंगा कि ये आप जो आप बताइए ये रैंडमाइज्ड कंट्रोल ट्रायल तो है नहीं, दीज आर सो कॉल्ड डेस्परेट ट्रायल या कंपैशनेट ट्रायल आप कहते हैं ना इनको, तो उसके बेस पे एक फ्रेंच स्टडी आई जिसमें उन्होंने ऑलमोस्ट 100% इसका बताया बेनिफिट। यूएस में हर सेंटर में उन्होंने दिया HC2S। हमें एक इंफॉर्मेशन तो है कि HC2S का हमारा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस ही ऑलमोस्ट 30 years का है और दिस इज ए वेरी सेफ ड्रग, क्योंकि हमारे SLE के पेशेंट, रूमेटॉइड आर्थराइटिस के पेशेंट वो सारे ले रहे हैं फॉर ईयर्स टुगेदर और मोस्ट ऑफ द टाइम ये काफी सेफ ड्रग है। अब मैंने ऑलमोस्ट पिछले एक महीने से ले रहा हूँ मैं 400 mg वंस ए वीक, तो वंस ए वीक लेना ठीक है, मतलब मैं क्यों ले रहा हूँ, इसलिए कि हमारे हॉस्पिटल में पॉजिटिव केसेस आ गए। इवन डॉक्टर मनीष ने भी ही हैपन टू सी वन पेशेंट, तो इसने भी तभी शुरू की, तो हमने भी इसी तरह ICU में जाते हैं हम राउंड लेने, वहाँ हमारे रटली डायलिसिस रूम में पॉजिटिव नहीं आया पर ICU में और दूसरे वार्ड में पॉजिटिव आ रहा, कैजुअलिटी में आते हैं पॉजिटिव पेशेंट। अब यही जो डॉक्टर मनीष ने बताया, आई विल एग्री विद हिम टोटली कम्प्लीटली, कि अगर आप PP कर रहे हो, PP मतलब एक ऐसी चीज है कि जिसमें कि आप 100% सेफ्टी कभी हो ही नहीं सकती, क्योंकि आपके ना स्टेप्स पूरे होते ही नहीं है। अब अभी हमारे, मैं बताऊँ, आज ही हमारे डायरेक्टर मेडिकल ने अभी मुझे भेजी है WhatsApp कि हमारे जितने भी जहाँ PP चेंज करते हैं वहाँ पे हम CCTV लगाए हुए हैं, उस CCTV में उन्होंने देखा कि इनवेरेबली 90% लोग जो है वो उसको इनएडिक्वेट PP पहन रहे हैं, कोई स्टेप मिस कर देता है, कोई कुछ कर देता है, तो PP आप खुद सोचो कि हमारी जनता जो है, हमारी चाहे डॉक्टर हो, चाहे टेक्नीशियन हो, चाहे नर्स हो, वो 100% फॉलो नहीं करते हैं। और दूसरी तरफ ये देख लो, ये जो HC2S है ये भी फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी है, ये खाने से मैं नहीं समझता कि आप बच जाओगे, तो इसलिए अपना डिसीजन आपको अपने आप इंडिविजुअली लेना पड़ेगा। तो डॉक्टर भल्ला कह रहे हैं कि अपना, एवरीबॉडी इज सेइंग द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज PP, अपनी प्रिवेंशन करिए। अगला सवाल आया है कि डॉक्टर भल्ला, आप इस सवाल के बाद आप टेक ओवर करिए, सवाल पूछिएगा। एक सवाल आया है, क्या आई से भी इन्फेक्शन होती है? एक स्टडी चाइना की थी जिसमें 32 पेशेंट थे, 32 पेशेंट को आई में कंजक्टिवाइटिस थी और उसमें से 12 पेशेंट में टीयर्स में से कोविड वायरस निकाला गया था। तो ये कहना बड़ा रेयर है, पॉसिबल है, वो पकड़ा गया है, टीयर्स में पाया गया है, विच कैन बी इन्फेक्टिव, लेकिन दैट इज द ओनली एक्सपीरियंस व्हाट वी हैव गॉट कि टीयर्स में भी ये वायरस पाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है कि
एसी रूम होना चाहिए, एसी रूम का नुकसान क्या है? कई लोग कहते हैं कि एयर कंडीशनिंग आज के जमाने में हर डायलिसिस सेंटर फुल सेंट्रली एयर कंडीशन्ड है, उसका नुकसान क्या है? इसका नुकसान ये है, एयर कंडीशनिंग की जो डक्टिंग सिस्टम है दैट इज ए वेरी गुड होस्ट फॉर दिस वायरस टू फ्लरिश, दैट एनवायरमेंट इज आइडियल फॉर फ्लरिशिंग एंड इट हैज बीन सीन कि उस डक्ट्स में ये कई लंबे टाइम तक फॉर डेज सर्वाइव करता है वायरस। और दूसरा ये है कि अगर वो एयर चेंज नहीं हो रही है, अगर आपके पास एग्जॉस्ट फैन नहीं है और उसमें खिड़कियां नहीं है, जो आजकल के सेंट्रल एसी हमारी बिल्डिंग्स हैं उसमें विंडोज नहीं है, तो कोई भी एयर सर्कुलेशन नहीं है। जबकि इसके लिए रिकमेंडेड है कि एयर चेंज होना चाहिए एवरी 4 hours टू हैव द क्लीन एयर फॉर द वायरस रोड टू डिक्रीज। वो एयर वॉल्यूम चेंज होना चाहिए रूम का, उस रूम का जहाँ कोविड पॉजिटिव पेशेंट है। अनफॉर्चुनेटली ये सेंट्रल एसी की वजह से सारी विंडोज हमारी बंद हैं, दैट इज वन रीजन कि हम अपने ओपीडी नहीं स्टार्ट कर पा रहे हैं डंडाराम में, बिकॉज देयर इज नो विंडो एट ऑल। तो ये मैं क्या करता हूँ, मैं डायलिसिस रूम में जाता हूँ, मैं एसी बंद करवाता हूँ कि भाई एसी बंद कर दो। अब हम प्लान कर रहे हैं कि वहां पे हम टेबल फैंस रखें पेशेंट्स के लिए, टेबल फैंस रखो, एसी बंद रखो, दैट इज द ओनली सोल्यूशन। अदरवाइज एग्जॉस्ट फैन लगवाओ, एसी के साथ एग्जॉस्ट फैन चलाओ, तब एसी चला सकते हैं आप। बिल्कुल ठीक कहा कि अगर एक पेशेंट पॉजिटिव है, वहीं पे खांसी कर रहा है, वहीं पे स्नीज कर रहा है, तो ऑर्गेनिज्म इज गोइंग टू स्टे और एसी उसको एग्रेवेट ही कर सकता है। सो देयर शुड बी गुड वेंटिलेशन प्रेफरेबली इन द रूम व्हिच इज रिकमेंडेड। सर हेलो, हेलो सर, मे आई आस्क यू? हेलो, हाँ जी बोलो। मैं पूछना चाहता हूँ सर, सेंट्रल एसी की बात आपने की है, विंडो एसी के बारे में आप क्या कहेंगे सर? दोनों एक ही चीज है। देखिए, अगर जब एसी आप लगाते हैं पूरे कमरे को सील कर देते हैं, ये राइट सर, हवा कोई बाहर नहीं जा सकती, ठीक है सर। और अगर एक पेशेंट स्नीज कर रहा है, कफ कर रहा है, और उसके ही इज इनफेक्ट, ही इज कोविड पॉजिटिव, जैसे बताया कि 80% को पता ही नहीं होता, हाँ कोविड पॉजिटिव है तो ऑर्गेनिज्म उसी हवा में फिरता रहेगा, आप लंबे टाइम के लिए पीपी नहीं पहन सकते। मैंने ट्राई की थी आधे घंटे के लिए, यू स्टार्ट फीलिंग सफोकेटेड, हेडेक हो जाता है, लोगों को अपना ब्रीदिंग की जो वेपर्स आते हैं वो वाइजर पे चिपक जाते हैं, दिखाई देना मध्यम हो जाता है। जब आपने ऐसे ग्लव्स और बॉडी में डाला हुआ है, आपको काम करने में मुश्किल हो जाती है। जैसे आप मशीन को प्राइम करना चाहते हैं, तैयार करना चाहते हैं, वो कर नहीं पाते, आपको दिखाई नहीं देता, पीपल हैव रिपीटेड हेडेक आफ्टर दैट। उस दौरान में आप कुछ खा भी नहीं सकते, ना टॉयलेट जा सकते, पानी नहीं पी सकते, पानी नहीं पी सकते, इट इज वेरी अनकंफर्टेबल एंड इट इज नॉट पॉसिबल। सर एक और रिक्वेस्ट है सर, एवर खान बोल रहा हूँ। हाँ हाँ बोलो सर, मैं ये कह रहा हूँ कि जो हम कोविड एरिया में जो डायलिसिस या सस्पेक्टेड एरिया में कर रहे हैं, उनके ड्यूरेशन एक्चुअली कम होना चाहिए, वो 6-6, 8-8 या 4 घंटे करिए। अगर हम 3 hours कर दें, डेली कर दें, तो उससे एक्सपोज कम होगा। और हेलो, आपकी आवाज कट गई सतेंद्र जी। एक सवाल आया है कि अगर आपने एक डायलिसिस मशीन से कोविड 19 पेशेंट पॉजिटिव को डायलिसिस दिया है, मशीन को कैसे स्टरलाइज करें? सर उस मशीन का हमारे यहाँ बेस्ट ऑप्शन है, अगर हमारे यहाँ ये होता है तो पहले सबसे पहले हम होट डिसइंफेक्शन देते हैं, उसके बाद हम हाइपोक्लोराइड से डबल डिसइंफेक्शन देते हैं, हॉट डिसइंफेक्शन दे देते हैं जी, और उसके बाद हाइपोक्लोराइड से डिसइंफेक्ट करके तब मशीन को बंद करते हैं, इसको यूज कर सकते हैं जी। फ्रंट सप्लाई से हम हाइपोक्लोराइड देंगे, और उसका मशीन का जो पूरा सरफेस है, आउटर सरफेस, उसको 1% से क्लीन करना बहुत जरूरी है। नहीं उसके बावजूद नहीं, मैं कह रहा हूँ कि भाई हमारी जो पॉलिसी ये है ना, अगर हम जहाँ सस्पेक्टेड करते हैं जी जी, उसको हम फिर इस डायलिसिस के बाद उसको यूनिट को हम बंद करके फ्यूमिगेशन कर देते हैं इकोशील से,
सर अगर आपको पेशेंट यूज करनी नेगेटिव पेशेंट के लिए आप 24 आवर्स के बाद आप उसको खोल सकते हैं। हमने अपनी यूनिट को बिल्कुल आइसोलेट कर दिया है ओनली फॉर कोविड 19 ठीक है उस जी नहीं फिर भी आप जब वहां आइसोलेशन में आपने पॉजिटिव को किया जी उसके बाद आपने सैनिटाइज कर ली मशीन बेटर है यूनिट को फॉर्मलाइज भी कर दो। हाँ नहीं फॉर्मलाइज करते हैं हम आफ्टर उसके साथ हम पूरी यूनिट को हम फ्यूमिगेशन करते हैं। डॉक्टर बल्ला टेक्निकली जो कह रहे हैं मान लीजिए आपके कोविड पॉजिटिव रूम में आपने मशीनें रखी हो आपने पेशेंट को डायलिसिस दे दिया अब वही मशीन आप दूसरी जगह यूज करनी है तो अगर आप हॉट स्टरलाइजेशन आपने कर चुके हो बाहर से हाइपोक्लोराइड दे चुके हो यू कैन रीच द मशीन। ये सवाल आफ्टर 24 आवर्स सर अगर पूछे डॉक्टर मनीष मलिक के लिए है कि आपने कहा कि सब मोडेलिटीज हम यूज कर सकते हैं AKI में ICU में तो एक सवाल आया है कि रिकमेंड कौन सी करेंगे मोडेलिटी आपने कहा स्लेट भी कर सकते हैं ये भी PD भी कर सकते हैं हम IPD भी कर सकते हैं CRRT भी कर सकते हैं व्हाट डू यू रिकमेंड सर एज सच कोई रिकमेंडेशन नहीं है जैसे एक आप नॉर्मल ICU के मरीज को ट्रीट करते हैं और जैसे आप डिसीजन लेते हैं उसका RRT का वैसे लेंगे ऐसा कहा जाता है कि CRRT कुछ हद तक बेटर है क्योंकि उसमें साइटोकाइन रिमूवल शायद बेटर होता है और साइटोकाइन स्टॉर्म जिसे बोलते हैं एक मेजर कारण है इस बीमारी का और उसमें मोर्टैलिटी का बट जो सीआरआरटी सर प्रॉब्लम्स बाकी एसोसिएटेड हैं जैसे जैसे रिसोर्सेज की है मशीन अवेलेबिलिटी की है एंटी कोगुलेशन की है तो बड़ा मुश्किल है बताना कि कौन सी मोर्टैलिटी बेस्ट रहेगी बट आई थिंक वो चॉइस उसी मोमेंट पर लेनी चाहिए कि क्या बेस्ट रहेगा। बिल्कुल ठीक है डेट में जो ये मिस्टर सतेंद्र ने भी मेंशन किया था साइटोसॉप वगैरह या एक्सपेंसिव फिल्टर्स क्या ये 200 पेशेंट में यूज हो चुका है लेकिन ये कहना कि क्या ये बेटर है इज इट इम्प्रूविंग द आउटकम एट द मोमेंट इट इज एनेक्डोटल कुछ कहा नहीं जा सकता इसलिए इस चीज को हम रिकमेंड नहीं कर सकते कि इन पेशेंट्स को एक एक्सपेंसिव मोडेलिटी दी जाए whatever is feasible we can give that sort of modality to them aur abhi jaise aap jaan rahe hain new york mein wahan par pd shuru ho gaya hai intermittent pd shuru ho gaya hai hum log to pd kya karte the stiff catheter dal ke aur uske baad connect karke hamare time mein hum jaate the jab dialysis unit mein 6 aadmi ikatthe ko thak thak tak pd lagaya aur apna fluid shuru kar diya aajkal jaise bataya dr malik ne pd ko use hi nahi kar raha but Once you are faced with that problem, अब US में New York में CRRT 12 घंटे की कर दी गई है क्योंकि मशीनें ही नहीं है उनके एंड दे हैव स्टार्टेड यूजिंग IPD सो दैट टाइड ओवर टू टाइड ओवर द क्राइसिस। अगला सवाल किसी ने पूछा है योर व्यू ऑन प्लाज्मा फेरिसिस आई थिंक सवाल थोड़ा शायद डॉक्टर भल्ला आप ही आंसर करिए कन्वेलेसेंट मींस कन्वेलेसेंट प्लाज्मा एक्चुअली प्लाज्मा एक्सचेंज के प्लाज्मा आई थिंक बट ही मस्ट बी एक तो कन्वेलेसेंट प्लाज्मा तो है ही है ना। हेलो हां जी डॉक्टर वर्मा हां जी बिल्कुल आप बताइए उसके बारे में। मैं कह रहा हूं कि भी कन्वेलेसेंट प्लाज्मा एक कन्वेलेसेंट प्लाज्मा ही एक इफेक्टिव ट्रीटमेंट आई है जिसमें कि डेफिनेटली ये एंटीबॉडीज प्रोटेक्टिव एंटीबॉडीज हैं और जो अगर मोर देन 1:640 टाइटर है जो ट्रीटेड ऑलरेडी पेशेंट है रिकवर्ड पेशेंट है उनके एंटीबॉडीज रेट है हम अराउंड 500-600 ml प्लाज्मा उनको देते हैं तो उसमें फ्री जरूरी नहीं है ना आपने प्लाज्मा फ्रीसिस करना है आपने उस पेशेंट को डिपेंड इवन ए CRRT करते हुए भी आप उसको वो प्लाज्मा दे सकते हैं तो मेरे ख्याल से प्लाज्मा एक्सचेंज का कोई रोल नहीं है बट आई वुड लाइक टू हैव ओपिनियन ऑफ अदर पैनलिस्ट। बिल्कुल ठीक बिल्कुल डॉक्टर भल्ला ने बिल्कुल ठीक कहा कि एक स्टडी है 10 पेशेंट की स्टडी है जैसे डॉक्टर भल्ला ने कहा कि पेशेंट में एनफ एंटीबॉडीज होनी चाहिए तो अगर टाइटर 1:640 टाइटर है तो ऐसी एंटीबॉडीज उसको प्लाज्मा निकाला जा सकता है और 200 ml प्लाज्मा वन टाइम ओनली दिया जाता है और अर्ली रिजल्ट्स आर ग्रेटिफाइंग बट ये टाइम बताएगा कि कितना फायदा है ये एंटीबॉडीज कैसी हैं नहीं कह सकते। डॉक्टर मलिक क्या कोई भी बोलना चाहेगा वैक्सीन के बारे में कुछ
कई सब असली आंसर पीपी तो है, लेकिन असली आंसर क्या है? अभी हिंदुस्तान ने कोविड ज्यादा देखा नहीं. वी वर फॉर्चुनेट विद लॉकडाउन इन कंपैरिजन टू अदर कंट्रीज. अभी सबने इक्के दुक्के पेशेंट ही देखे हैं जो लोगों के पास पहुंचे हैं. तो दो सवाल आए हैं. एक तो आया है कि अगर एक डायलिसिस यूनिट बंद किया जा चुका है, उसे रीस्टार्ट करने में, डॉक्टर संजय महेश्वरी से पूछूंगा, उसे रीस्टार्ट करने में क्या करने की जरूरत है? डॉक्टर सर, अगर कोविड पेशेंट, यस सर वो कह रहे हैं कोविड पेशेंट के मान लीजिए कर दिया गया किसी ने, यस सर, यूनिट बंद हो गया तो कैसे शुरू हो देगा? अच्छा सर, यूनिट अगर बंद हो गया तो जैसे संजीव सर ने या डॉक्टर मनीष मेहर ने बताया कि पूरे को फ्यूमिगेट करके इको स्टेट में 24 घंटे के बाद दोबारा खोल सकते हैं सर. मतलब आपने एक बार 24 घंटे के लिए स्टरलाइज कर दिया, उसके बाद आप सेंटर? यस सर ठीक है. हाँ जी डॉक्टर वर्मा, ऐसे सर जी, पहले ना गवर्नमेंट का भी बहुत ज्यादा ओवर रिएक्शन था. yes. कि आया सारा हॉस्पिटल बंद कर दिया, सील कर दिया. अखबार में न्यूज आ रही हॉस्पिटल सील्ड. yes, वो गलत था. क्वेश्चन अपने संजय मेश्वरी को, सपोज पेशेंट आया सिर्फ डायरिया से, यस सर, आज की डेट में डायरिया एक देखा गया है कि बड़ा इंपॉर्टेंट सिम्टम है. यस सर. तो क्या उसमें सिर्फ स्टूल टेस्ट ही भेजते हैं, स्टूल टेस्ट से डायग्नोज हो जाता है? नहीं सर, स्टूल टेस्ट में सर रेटिंग बहुत कम है, 30% है बस केवल सर. तो आरटी, इसका जवाब सर आरटी पीसीआर ही बस केवल सर. नहीं, इवन उसको कोई सिम्टम नहीं है तो उसमें भी हम आरटी सैंपल वैसे ही डायग्नोज बिल्कुल लेना चाहिए. स्टूल का सर सेंसिटिविटी केवल 50-60% है बस केवल सर. हाँ डॉक्टर वर्मा, एक क्वेश्चन आपने पूछा था वैक्सीनेशन के बारे में. मेरा अपना मतलब ये आइडिया है कि एक सवाल आपसे पूछूंगा. कई सवाल पूछ रहे हैं कि व्हाट इज द पॉलिसी ऑफ रीयूज ऑफ डायलाइजर इन कोविड टाइम्स. इस पेंडेमिक में रीयूज शुड बी डिस्करेज एज मच एज पॉसिबल. बिल्कुल नहीं करना, रीयूजेबिलिटी नहीं करनी चाहिए. हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल नहीं, क्योंकि और हैंडलिंग ही होगी ना, उसकी हैंडलिंग ही होगी ना, इसलिए बेटर है. वैक्सीनेशन की जो मेरी बात है कि हेपेटाइटिस सी वायरस इन्फेक्शन आया, हम उसका वैक्सीन नहीं बना पाए पर हम उसका 100% क्योर बना दिया. आज की डेट में इट इज ए 100% क्योरेबल डिजीज. मुझे लगता है कि कोविड में भी जिस तरह से म्यूटेशन हो रही है, 5 म्यूटेशन ऑलरेडी आइडेंटिफाई हो चुकी है. So maybe that we may not be able to develop an effective vaccine, but maybe we may be able to effect an effective drug to treat it. Sir, मैं एक चीज बोलना चाहता हूँ. जैसे हमारे डायलिसिस डिपार्टमेंट, हमारा एक ये प्रोटोकॉल हो गया है कि हम लास्ट में जब डायलिसिस सेंटर बंद, मतलब 11 बजे करीब हम फ्यूमिगेट कर देते हैं डायलिसिस सेंटर को. तो सबसे बेस्ट वही है कि we have to fumigate our dialysis unit at the night, मतलब नाइट में कर दो. तो सबसे अच्छी वही चीज है, प्रिकॉशन के तौर पे सबसे अच्छा वही है. और वाइपिंग तो होती रहती है, 1% सोडियम हाइपो हो रहा है, पर वो जो फ्यूमिगेशन है ना वो डेफिनेटली काफी इफेक्टिव है, सबसे बेस्ट वही है. दो सवाल, वी आर आल्सो डूइंग इन आवर डायलिसिस सेंटर वैक्सीन के बारे में. वी आर आल्सो डूइंग सेम थिंग इन आवर डायलिसिस सेंटर. वी आर आल्सो फ्यूमिगेटिंग इन द लास्ट आफ्टर नाइट शिफ्ट. And good. Even in the last shift, we are disinfecting all the machines with the sodium hypochlorite. यही करना चाहिए. Best. यही है सर. अच्छा, एक जो डॉक्टर साहब वैक्सीन के बारे में बता रहे थे, अभी हम बहुत दूर हैं उस चीज से. और पहली चीज तो होता है करेक्ट एंटीजन पता करना. एंटीजन के बाद 4-5 स्टेप्स होते और पहले ट्रायल किया जाएगा वॉलंटियर में. वॉलंटियर के बाद हंड्रेड्स ऑफ पेशेंट में ट्रायल किया जाएगा. एंटीबॉडी रिस्पांस देखा जाएगा. क्या कोई किसी को आप देते हो, मान लो जब शुरू में पोलियो शुरू हुआ तो पोलियो वैक्सीन दिया गया, लोगों को पोलियो होना शुरू हो गया. नाउ यू विल हैव टू आइडेंटिफाई व्हाट इज द एग्जैक्ट डोज, कितनी डोजेज देनी चाहिए. इस चीज में लगभग 1-1.5 साल लगेगा, इतनी जल्दी वैक्सीन आने वाली नहीं है. दो सवाल सिर्फ जो पूछे हैं उसके बाद हम किसी पूछेंगे. एक सवाल तो है जो मास्क के बारे में बताया था,
कि तीनों मास्क हैं, लोगों के पास N95 मास्क नहीं है। क्लोथ मास्क रेफरेंस आपका सर्जिकल मास्क रेफरेंस N95, कोई डाउट नहीं है N95 मास्क इज द बेस्ट, नो डाउट, बिकॉज जैसे है 95% स्मॉल पार्टिकल एरोसोल वगैरह को भी रोक पाता है। लेकिन अगर नहीं है हमारे पास विच इज क्या क्लोथ मास्क कौन लगाए और सर्जिकल मास्क कौन लगाए? क्लोथ मास्क तो बिल्कुल भी मतलब जो है डायलिसिस यूनिट के स्टाफ को या हेल्थ केयर वर्कर को यूज नहीं करना चाहिए, दैट इज ओनली फॉर हाउसहोल्ड पर्संस, नॉट फॉर द मेडिकल हेल्थ केयर वर्कर्स। एक्चुअली मैं बताऊं कि डायलिसिस यूनिट में तो हमने भी अपने एडमिनिस्ट्रेशन से ट्रीटमेंट करके N95 मस्ट है डायलिसिस टेक्नीशियंस एंड नर्सिस के लिए। एक और बता दूं यहां पे कि N95 मार्केट में बहुत जल्दी आ रहे हैं, तो प्लीज एक टेस्ट आप करिए मास्क पहन के, उसके बाद उसके ऊपर अरे एक माचिस जलाओ, माचिस की तीली जलाओ और फूट मारो। अगर फूट मार के आप उस तीली को फ्लेम को बुझा दो देते हो तो इसका मतलब वो मास्क जाली है। ये टेस्ट जरूर करिए आप कि अगर मान लो आप फूट मारते हो और वो फ्लेम बुझ जाती है इसका मतलब वो मास्क नकली है। अगर जेन्युइन N95 मास्क होगा तो ये वो आप नहीं उसको फ्लेम नहीं बुझेगी उसको, तो ये जो 3-ply मास्क होता है ये इसमें आप फूट मारोगे तो वो बुझ जाएगी लाइट, तो इसका मतलब ये है कि वो वायरस जो जिसका जो 5 micrometer mm साइज है उसका, वो वायरस इसके थ्रू उसी तरह क्लॉथ मास्क जो है वो दैट इज गुड फॉर नथिंग हमारे लिए डायलिसिस रूम में, उसके थ्रू वायरस चला जाएगा। तो ये टेस्ट प्लीज अपने मास्क में जरूर कर लीजिए, और आपको 895 भी मिल जाता है, आप उस 895 के ऊपर 3-ply मास्क रोज यूज करो, 3-ply मास्क रोज चेंज कर दो, वो रोज नया डालो, अपने घर जाके N95 को धूप में रख दो 3-4 घंटे, आज जैसे आजकल के टेम्परेचर में रखोगे फर्स्ट क्लास वो स्टेराइल हो जाएगा। तो ये प्रैक्टिस करो, रिकमेंड किया जाता है, डॉक्टर साहब ने बताया कि क्लोथ मास्क इज गुड फॉर कम्युनिटी पीपल, इट इज ऑल राइट, इट इज प्रोटेक्टिंग यू और अदर्स फ्रॉम स्ट्रेट, if you are sneezing or coughing it is protective. CDC recommends for community you can use it. N95 is the best mask, you should use it in dialysis center. Jaise Dr. Bhalla ne bataya nakli bahut hai market mein, you have to check it that it is a genuine one, aur agar aapke paas wo nahi hai the second best will remain surgical mask. Agar aapko nahi mil raha, kai hospitals hain, kai सेंटर्स हैं जो N95 नहीं दे रहे, सो देन सर्जिकल मास्क हैज टू बी यूज्ड। नाउ द लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम माय साइड इज, एनीबॉडी विल लाइक टू आंसर, द यूटिलिटी ऑफ जो ग्रीन मास्क डालते हैं, गाउन डालते हैं, हमें मालूम है पीपी में ग्रीन नहीं है, हमें प्रॉपर जो आपको गाउन डाला जाता है दैट इज रिक्वायर्ड, ग्रीन जो गाउन डालते हैं उसकी क्या यूटिलिटी है? इट इज ओनली आई वॉश, it has got, we have to have impermeable gown, that's why you have to have surgical gown. हाँ जी, जो that is a poor man mask, क्योंकि आज के दिन में आपको मालूम है जो mask का ये वो PPE equipment आता है, इनकी क्वालिटी बहुत वेरिएबल है, बहुत ज्यादा वेरिएबल है, 250 रुपए 300 रुपए में भी मिल जाता है। और अच्छा इज कॉस्टिंग मोर देन 1200-1300, तो काफी जगह लोग जो है अब जो घरों में ब्लड सैंपल लेने आते हैं दे वियर दैट कीपर वर्शन, उनको 5 मिनट के लिए डालना होता है, वो डाला और उसके बाद आपके फेंक दिया। बट इम्परमिएबल मास्क जो आपको वियर चाहिए, वो इम्परमिएबल वियर वो जो अच्छी क्वालिटी का ही होता है, दैट इज ओनली प्रोटेक्टिव। जो हम डॉक्टर वर्मा आप डालते हैं ना अपने ग्राउंड में, डायलिसिस रूम में हमारा जब गाउन आता है, मैं और डॉक्टर मनीष हम बैठ के उसके ऊपर ब्लड डालते हैं,
फिर ब्लड डाल के देखते हैं कि दूसरी तरफ से ब्लड आ तो नहीं रहा है। हम ये सब टेस्ट करते हैं। मैं मास्क को फूट मार के देखता हूँ। उसके ऊपर प्लास्टिक शीट डालनी पड़ेगी। हाँ नहीं हमारा हम लोग डालते हैं प्लास्टिक शीट डालते हैं हमारे डायलिसिस रूम में। हमारे यहाँ भी डालते हैं प्लास्टिक शीट भी डालते हैं। प्लास्टिक का बेस्ट है उसको और कोई ऐसा सवाल नहीं है मेरे पास। कोई सवाल आप लोगों से कोई पूछना चाहे या एनी कमेंट एनी ऑफ यू वांट टू गिव। मैं एक बस एक चीज ये बताना चाहता हूँ कि सबसे बड़ी प्रोटेक्शन जो है ना हमारे लिए, बाकी सब चीजें छोड़ दो, गाउन हो गया, शू हो गया, वो हो गया, सबसे बड़ी प्रोटेक्शन है N95 मास्क। और N95 मास्क भी तभी प्रोटेक्ट करेगा जब ये जेन्युइन हो रहा और ऊपर आपने आई वाले पिन को उसको प्रेस करोगे, क्योंकि ये सारा सील्ड होना चाहिए। आपको आपकी एक्चुअली हवा लीक नहीं करनी चाहिए। एक्चुअल जो टेस्टिंग होती है इसकी पास्टल्स के साथ होती है, प्रेशर डाल के वो देखते हैं कि कोई हवा लीक तो नहीं हो रही है। कुछ 5 पास्टल या 6 पास्टल प्रेशर से देखते हैं कि हवा लीक तो नहीं होती है। तभी तो आपने देखा होगा N95 पहनने के बाद कितना डिस्कम्फर्ट होता है, कि सांस घुटता है। तो अब ये घुटना है तो वो भाई उसकी जरूरत है, वो दैट मीन्स कि वो इफेक्टिव है। अब ये सर्जिकल मास्क आपने 3-ply पहन लिया, आपको सांस आराम से आ रहा है, इसकी तरफ से तो हजार रस्ते हैं जाने के वायरस के अंदर, उससे कोई प्रोटेक्शन ज्यादा नहीं आएगी। नहीं आएगी। जैसे डॉक्टर भल्ला ने बताया, आप N95 डाल के ऊपर स्टील की स्ट्रिप को प्रेस करिए, आपकी नाक पे स्टिफ पैक हो जाए, चारों तरफ से आपने दबा दिया, इट इज वेरी अनकंफर्टेबल, माइंड यू। हां जी सर, आई वांट टू से नोज लगाना। और कई बार ऐसे होते हैं सीओपीडी के पेशेंट या कोई ऐसे पेशेंट होते हैं वो लगा नहीं सकते, तो उस 95 में वैल भी आता है, उस वैल से हवा बाहर निकल जाती है, द प्रोटेक्टिव एलिमेंट डिक्रीजेस। प्रोटेक्टिव एलिमेंट। अच्छा अगर एक और बताऊं, ये जो 95 है ना डॉक्टर वर्मा, ये जो 95 है मींस 95% प्रोटेक्शन दे रहा है। एक N100 भी है, N90 भी है, हाँ मतलब कम भी है, तो ये 95 भी हमें 5% का मार्जिन दे रहा है। तो वो नेचुरली मतलब वो डिपेंडिंग ऑन द सेफ्टी। सर मैं एक बात बोलना चाहता हूँ। हेलो सर, जैसे आपके पास पीपी किट है भी, ठीक है, तो आपके पास पीपी किट अच्छी क्वालिटी की भी है, पर आपको अगर उसको डॉनिंग और डॉफिंग लगाना नहीं आता, उतारना नहीं आता प्रॉपर, तो वो भी डेंजरस है। तो आपको उसको डॉफिंग करते टाइम प्रॉपर तरीके से उतारना है, ताकि आपके हाथ फेस पे ना लगे, मास्क लगाते पीछे से उतारना है, ना कि आगे से कोई चीज टच करनी है, बैकवर्ड्स टू ऐसे उतारना मास्क, जो भी उतारना है पीछे से, कोई भी चीज पीछे से यूज निकालनी है उतारते टाइम, तो उसको जरूर ध्यान रखिए। पीपी किट होने के बावजूद भी आप मतलब इन्फेक्शन को ले सकते हो, अगर आपको प्रॉपर तरीके से लगानी और उतारनी नहीं आती है, तो ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज है। मिस्टर संजीव ने बिल्कुल ठीक किया कि अगर आप जो हम इस बार जो मिस कर गए, एक छोटी वीडियो क्लिप दिखानी चाहिए कायदे से डॉफिंग के लिए, जैसे आप यहाँ पकड़ते हैं उसको, उसको खींचते हैं कि वो टूट जाए, और वो टूटने की टेक्निक है कि आपको बाहर की एरिया टच नहीं होना चाहिए, आप उसे पूरा पकड़ के फोल्ड कर दीजिए, अपने ग्लव्स भी उसमें निकाल दीजिए बाहर वाले। अगर आपने यू आर एक्सपेक्टिंग कि डॉफिंग जब कर रहे हैं बाहर का एरिया इन्फेक्टेड है, तो यू शुड नॉट टच एनीथिंग आउटसाइड। आपने निकाला ग्लव से और बाहर वाले ग्लव भी उसमें निकाल दिए और पूरा बाहर से लपेट के बाहर फेंक दिया येलो डॉफिंग एरिया में, उसके बाद आप इनर ग्लव्स वगैरह निकाल रहे। टेक्निकली तो जनरल वर्मा, हम दोनों तो मतलब बड़ी अच्छी बात है, हमें अलाउड ही नहीं है कोविड एरिया में जाना। For last comment, I think I'll request you to conclude the session. So there are 2 questions, if you permit me. One was that Balaji, although mentioned about N95 natural sterilization process, there is a query that how many times we can reuse it. ऐसा है कि AIIMS ने भी एक पॉलिसी निकाली है, उनका लेटर है. So what they have given, हमें भी ऐसे मिले हैं हॉस्पिटल से, हमें ब्राउन एनवलप में 4-4, 5-5 मास्क मिलते हैं। आपने जब मास्क यूज कर लिया, आपने पकड़ के उसको उसी ब्राउन एनवलप में डाल दिया एंड लीव इट फॉर 3-4 डेज। जैसे डॉक्टर भल्ला मेंशन कर रहे थे, अगर आपने धूप में रख दिया 4-5 घंटे, यू कैन लीव इट इन एनवलप फॉर 3-4 डेज एंड यू आर वी आर सपोज टू री यूज इट ऑन 5th डे। इस तरह से आप इसको 4-5 बार यूज कर सकते हैं।
Recommendation is 4 to 5 times you can reuse. Dr. Bhalla, any comment? Dr. Munish, any नहीं हमारे ना हमारे क्या करते हैं हम हॉस्पिटल में एनवेलप रखे हुए हैं हम मास्क अपना उसमें दे देते हैं वो उसको ना स्टरेड स्टरिलाइजेशन करते हैं ईटीओ करा देते हैं ईटीओ स्टरिलाइजेशन करते हैं तो हॉस्पिटल वाले हमें ईटीओ स्टरिलाइजेशन करके दे देते हैं 10-12 आवर्स ही और नेक्स्ट डे जाके आप अपना मास्क ले लो तो आइडियली वैसे ये है कि यू शुड हैव 5 मास्क और उस मास्क का पांचवें दिन बारी आए आपकी यूज करने और घर में आप उसको धूप में रख लो धूप मतलब ये नेचर बहुत बड़ी हमारे लिए बहुत बड़ी वरदान है आप ऐसी धूप में उसको रखोगे तो आपको पता है कि वो डेफिनेटली वो स्टराइल हो जाएगा तो 5 मास्क रखो फिफ्थ डे यूज करो और अगर आप इतने लकी हो कि आपको एवरी डे नया मास्क मिल जाता है तो वो ठीक है पर वो वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज होगा मेरे हिसाब से धर्मशिला में भी हमारे यहाँ ऐसे ही दिए गए हैं हाँ जी, हाँ। एक 5 मास्क दिए हैं एवरीबॉडी जो डायलिसिस में काम कर रहे हैं और उनको ऐसे ही जो आप बता रहे हैं पेपर का एनवेलप एक दिया गया है उसके ऊपर नाम लिख के आप जो आपने फर्स्ट डे यूज किया देन दैट विल बी यूज्ड ऑन द फिफ्थ डे और सिक्स्थ डे वी आर डूइंग ऑल द सेम थिंग दिस इज अ सर्कुलर फ्रॉम एम्स इन एम्स दे आर डूइंग द सेम थिंग यस There was one more query that is the patient COVID-19 is from red zone. Can he be accepted in the hospital for dialysis? ये बड़ा red zone का मतलब हो जाता है कि you presume he is the COVID patient. Red zone का मतलब ही यही है कि जो जो assigned zone है, जो containment areas हैं, अगर वहाँ से patient आ रहा है, इसका मतलब उसको you presume he is COVID. So अब ये hospitals की policy है, कुछ hospitals में कोविड पेशेंट्स को ट्रीट करने की परमिशन मिली हुई है जैसे दिल्ली में मेरे ख्याल गंगाराम अपोलो हॉस्पिटल और मैक्स में 3 जगह को परमिशन है बिकॉज पहले हमारे हॉस्पिटल में भी थी परमिशन देन दे हैव दिस रिमूव द परमिशन दे वांट कि हर हॉस्पिटल में जहां भी ये स्पेशल पेशेंट है उसकी सेपरेट बिल्डिंग होनी चाहिए जिसका सेपरेट एंटर और एग्जिट It is not कि आपने पांचवें फ्लोर पे बना लिया चौथे फ्लोर पे कोविड वार्ड बना लिया यू हैव टू हैव अ सेपरेट बिल्डिंग सेपरेट एरिया जहां से पेशेंट अगर ऐसे ऐसे हॉस्पिटल हैं जहां पे कोविड की फैसिलिटी ट्रीटमेंट की अवेलेबल है तब तो आपको डायलिसिस देना ही पड़ेगा दूसरे हॉस्पिटल अगर पेशेंट स्टेबल है हालत में ही कैन बी ट्रांसफर्ड टू द असाइंड हॉस्पिटल्स दिल्ली में मान लो आरएमएल हॉस्पिटल है लोकनायक जयप्रकाश हॉस्पिटल है या सफदरजंग है तो ऐसे हॉस्पिटल्स में आप ट्रांसफर कर सकते हैं बट अगर आप ऐसी सिचुएशन में आ गए कि पेशेंट को शिफ्ट कर ही नहीं सकते पेशेंट इज ऑलमोस्ट गोइंग ऑन वेंटिलेटर ऐसी कंडीशन में यू कैन नॉट रिफ्यूज डायलिसिस और डायलिसिस आपको देना पड़ेगा विद ड्यू प्रिकॉशंस उसके बाद जब तक आपके पास रिपोर्ट आ जाती है आप चले जाए उसके बाद जब रिपोर्ट आ जाएगी डिपेंडिंग ऑन दैट ही विल बी शिफ्टेड टू आइदर कोविड पॉजिटिव हॉस्पिटल और मेन आईसीयू डायलिसिस स्टाफ अगर उसको मीडियम या हाई रिस्क है जो स्ट्रेटिफिकेशन डॉक्टर मनीष ने बताई थी आपको कि अगर आपने N95 डाला हुआ है और पेशेंट ने भी N95 डाला हुआ है तो घबराने की जरूरत नहीं आपने अगर आपने तो पूरी प्रिकॉशन लेनी है हाँ जी आपने प्रिकॉशन ले ली तो मेरा मतलब अगर पता नहीं था आपको पेशेंट का कोविड पॉजिटिव है बाद में कोविड आ भी गया तो रिस्क स्ट्रेटिफाई आपने कर लिया अगर आप लो रिस्क में आते हैं कैरी ऑन विद द वर्क अगर आप मीडियम और हाई रिस्क में आते हैं उस टाइम पे कई जगह रिकमेंडेशन है कि 2 बार कोविड का टेस्ट किया जाए ऑन 5th-6th डे एंड 14th उसके बाद ही वापस आया जैसे नॉर्मली हम कहते हैं एक बार टेस्ट किया जाए बिटवीन डे 5 and 14 बट अगर वो हाई रिस्क या मीडियम रिस्क में आता है तो पॉसिबली 2 बार टेस्टिंग दैट इज व्हाट द पीजीआई का एक वो प्रोटोकॉल बना है दे हैव रिकमेंडिंग ऑन 2 ओकेजन अच्छा मान लो आपके पास पेशेंट आ गया कोई स्टेबल पेशेंट
एक स्टेबल पेशेंट आ गया आपके पास जी, और वो पॉजिटिव है, किसी दूसरे यूनिट से आ गया, पॉजिटिव है, वो स्टेबल पेशेंट है, उसको आप घर भेजोगे या हॉस्पिटल में एडमिट करोगे? नहीं नहीं बिल्कुल ठीक है, आप कह रहे हो स्टेबल पेशेंट है, आपके पास आ गया, अगर आपने प्रिकॉशंस पूरी ली हुई है, आप बिकॉज आज के दिन में कोई भी पेशेंट आपका अपना नहीं, कोई दूर वाला आ रहा है, बाहर से आ रहा है, यू आर नॉट एक्सेप्टिंग इट ओपन हार्टली. अगर ऐसा पेशेंट आ गया, यू हैव टू टेक ड्यू प्रिकॉशंस. अगर हो गया, सब कुछ हो गया, आपने पेशेंट को क्या करना है? पेशेंट को नहीं, ड्यू आपने ड्यू प्रिकॉशन लेके उसको डायलिसिस लेके घर भेज दिया. अगर आपका ओपीडी से पेशेंट आया है, वो एज यू सेड ही इज एसिम्प्टोमेटिक, डायलिसिस करा के अपना घर वापस चला जाएगा. नहीं, उसमें तो घर में जाके फिर वो घर में जाके वो फैमिली, सारी फैमिली, सारे पड़ोसियों का सब रिस्क हो जाएगा सर. ये तो हो ही रहा है. अगर उस पेशेंट को कोई, जैसे आप कह रहे हो एसिम्प्टोमेटिक है, स्टेबल है, आपने सस्पेक्ट ही नहीं किया, दैट इज हाउ द स्प्रेड इज अकरिंग. कि आपको तो पता ही नहीं पेशेंट को कोविड है कि नहीं, आपका स्टेबल पेशेंट आया, आपने उसे डायलिसिस दिया, घर भेज दिया, ही मे बी हार्बरिंग द वायरस, वो तो घर में इन्फेक्ट करेगा, दैट इज हाउ द स्प्रेड इज अकरिंग. उसको आप कुछ कर नहीं सकते. नहीं, पर वो तो आपको नोटिफाई करना पड़ेगा, आपको गवर्नमेंट को बताना पड़ेगा. अगर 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 पॉजिटिव निकलेगा तभी नोटिफाई. नहीं, मैं कह रहा हूं ना, पॉजिटिव आ गया, पॉजिटिव आ गया, अगर रिपोर्ट आ गया देन सब उसको एडमिट करना पड़ेगा, बात अलग हो गई. नहीं नहीं नहीं, एट किसको अगर सब पेशेंट पॉजिटिव आ गया, रिपोर्ट हमारे पास कंफर्म है, देन पेशेंट को आप घर नहीं भेज सकते, गवर्नमेंट का रूल है कि एक पेशेंट आपका ओपीडी से आता है, स्टेबल पेशेंट, जैसे हेपेटाइटिस सी का पेशेंट है, तो आप वो डायलिसिस करा के चला गया आपके पास, आपको बाद में पता चला कि ये टेस्ट पॉजिटिव था इसका, जब अगर ये पॉजिटिव निकला है, देन ऑफ कोर्स यू आर नोटिफाइंग इट, और उसके बाद आपने सब गवर्नमेंट को बता दिया. वो गवर्नमेंट को जैसे ही आप बताते हो, पुलिस एकदम उसके कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग शुरू कर देगी, और कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग में सारे क्वारंटीन में आ जाएंगे अगर ऐसा पेशेंट है, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन आपका कोई रोल नहीं हुआ उसको. अगर आपको सस्पेक्टेड है पेशेंट, तब आपने टेस्ट किया उसका. अगर आपने ये तो जैसे आप स्टेबल पेशेंट, आपने टेस्ट क्यों किया उसका? पहली चीज है, अगर स्टेबल पेशेंट आपका रोज डायलिसिस में आ रहा है, पेशेंट आपके रोज 50-60 पेशेंट आते हैं, आप ये थोड़ा हर पेशेंट को टेस्ट करोगे? टेस्ट तो करोगे. सर, हमें अपने स्टाफ को क्वारंटाइन करना पड़ेगा. है जी सर, स्टाफ, जिस स्टाफ ने एक्सपोज हुआ, जो स्टाफ, उसको तो क्वारंटाइन करना पड़ेगा. वो सारे करने पड़ेंगे स्टाफ को, तो पता चलेगा जब पॉजिटिव प्रूव होगा. वो पॉजिटिव प्रूव तो तभी होगा अगर आपने डायलिसिस कराने के बाद घर चला गया और फिर हमें पता चल गया, तो उस टाइम पे स्टाफ को तो क्वारंटाइन करना. बिल्कुल बिल्कुल, वो तो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग होगी, उसमें तो कोई डाउट नहीं है सर. एक उस टाइम पे आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा, उस टाइम पे आपको देखना पड़ेगा कि आपको कितना रिस्क है. जो पेशेंट आया था, अगर आपने उसको मास्क डाला हुआ था N95 और आपने भी पूरी प्रिकॉशन ली हुई थी, आपको पता है कि इट इज अ लो रिस्क. अगर लो रिस्क है, आप चाहे ना भी जाए, आप अगर क्वारंटीन भी जाए, यू कैन कीप वर्किंग. लेकिन अगर आपको लगता है उसने, पेशेंट ने मास्क नहीं डाला था, या कोई एरोसोल जनरेटिंग एक्टिविटी थी उसके साथ, अगर आपको रिस्क मीडियम या हाई है, उस केस में आपको क्वारंटीन में जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, उसमें जाना पड़ेगा. इफ इट इज ए मीडियम और हाई रिस्क, वही मनीष साहब ने आपको स्ट्रेटिफाई करके बताया था, वो मीडियम और हाई रिस्क तभी आएगा अगर आपने मास्क या प्रोटेक्शन नहीं ली. सर, एक क्वेरी है मेरी. हेलो. जी जी बताइए. सर, हमारे यहाँ पे डायलिसिस यूनिट को स्पेशलाइज COVID-19 के लिए आइसोलेट कर दिया है सर, 3 मशीनें, और बाकी जो हमारे जो मेंटेनेंस हेमोडायलिसिस के पेशेंट थे, उन सबको रिफ्यूज कर दिया गया है. अब वो पेशेंट कहाँ जाएंगे? उनको कोई भी सेंटर लेने को तैयार नहीं है. तो ये क्या जस्टिफिकेशन है उन पेशेंट के लिए? क्या जस्टिफिकेशन, उन पेशेंट को क्या, उनकी क्या गलती है? मैं नहीं करूंगा कि, क्योंकि कोई भी हॉस्पिटल आज की डेट में बाहर के पेशेंट एक्सेप्ट नहीं कर रहा है. राइट सर, जब तक उसकी हिस्ट्री
या उस सेंटर से बात ना कर ली जाए, अगर बात कर ली जाती है तब कोई मुश्किल नहीं है। अगर आपके एचओडी बात कर लेते हैं किसी हॉस्पिटल से कि भाई हमारे पेशेंट सेफ है, दे आर टेस्टेड, दे आर ऑल राइट, बाकी अपने हॉस्पिटल्स को फोन कर देते हैं कि भाई आप इनको एक्सेप्ट कर लो, तो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। ये एचओडी को या जो भी इंचार्ज है उनको बताना पड़ेगा दूसरे हॉस्पिटल्स को कि ये गवर्नमेंट पॉलिसी की वजह से हम पेशेंट भेज रहे हैं, ना कि कोई सस्पिशियस पेशेंट। आई थिंक वी हैव एक्सीडेड आवर टाइम, डॉक्टर भल्ला, request you to conclude the session. Yes, I think I will propose a vote of thanks, my sincere and gratitude and thanks to General Verma for conceptualizing and moderating this excellent program, and my thanks to Dr. Manish Malik and Sanjay Maheshwari and all the senior dialysis technical officers, and of course Micro Lab for arranging this webinar. It has been a very useful. I have brought a lot of messages from all over the country for arranging this webinar, and I congratulate MicroLab for arranging this webinar. Thank you very much. Thank you very much, sir. I would like to conclude with a kind of an attendance. Like we had, also like to say, of course, thanks first to you that you mooted this idea, and Dr. Bhalla. Myself, we captured immediately. The moment you said, that is what we felt, this is the need of the hour. I think Mr. Satinder, Mr. Jain, Mr. Alam, Dr. Saab, Dr. Sanjay Maheshwari, Dr. Manish, Mr. Sanjeev Anand, everybody did very good job. Thank you, sir. Thank you, all of you. I always wanted Dr. Bhalla to be the key person here. No, sir. Because with his experience, कि क्या कर रहे हैं, एंड आई थिंक मे बी द ऑडियंस हैज गेन्ड अ लिटिल दैट व्हाट विद द एक्सपीरियंस ऑफ सो मेनी सीनियर पीपल। सर, नोबडी कैन मैच जनरल वर्मा क्वालिटीज ऑन दिस। राजा, आई थिंक थैंक यू सर। सर, आई वुड लाइक टू से दैट वी हैड ऑलमोस्ट 250 पार्टिसिपेंट इन Zoom एंड अबाउट 150 पार्टिसिपेंट इन Zoom. YouTube also we had a live streaming, so there also about 150 people were participating, so in total roughly about 400 plus participants were there. That's very good. Thank you very much. I hope all the audience are benefited because of this program. Once again, I on behalf of all of you would like to thank the speakers, Dr. Colonel Verma ji or Bhalla ji, as well as all the senior dialysis technicians. Thank you very much for sparing your valuable time, and despite being Sunday, you have been so kind enough to spare this time in the interest of knowledge dissemination. Thank you very much, sir. Thank you very much. Thank you, Mr. Rajan. Thank you, Mr. Michael. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you all of you. Thank you.